So hello everyone, good morning to all of you. Am I audible and visible? So today we are here on an academy platform to discuss a very important topic, that is the approach to pediatric psychiatric disorders, and this is just the part one of the course. So we are going to discuss about autism spectrum disorder and ADHD today, two of the most important psychiatric illnesses in pediatric age group that needs to be picked up very, very early and needs to be worked up extensively so that you can know how to diagnose these cases and you can refer them for adequate treatment. So can we start with the session? Those who are listening, please leave a thumbs up if I'm properly audible and visible to all of you. Okay, so before we start with the class today, all of those who are meeting me for the first time, hello to all of you. I'm Dr. Kavita Srivastav. I qualify as MBBS and MD Pediatrics. I have done my MBBS from VMMC and Safdarjung Hospital. And I have done my MD Pediatrics from RML Hospital, New Delhi. I also specialize in pediatric pulmonology and also in managing critically sick newborns. And my achievements are being a 10th CBSE topper, a Green Scholar of my high school, and MD Silver Medalist. Okay, so before we start, hello to those who are joining now. So a little word about the An Academy. So why to join An Academy and all of those who have yet not joined, please see that An Academy is a very huge online platform that is going to give you a lot of offers and a lot of subscriptions to help you sail through your NEET PG exam. So we have a plus subscription. So plus subscription is for your NEET PG and the other PG entrance exams. So what is the benefit of joining An Academy? So the online forum right now is very, very important to prepare for your upcoming exams, because obviously the online media is going to help you save a lot of time. Okay, so how do you buy time for yourself? Nobody can buy time, but I would definitely tell that you can save time from your own schedule. So how can you do that? You can save time from your own schedule. If you have an online media of preparation, what is going to happen? You can save time by listening to classes and the recorded versions at your own comfort zone. So we have got daily live classes where you can directly interact with the educator. You can engage in discussions, ask your doubts, answer the questions while the class is going on. So once you attend the live class, you can directly interact with your educator and you get to clear all the doubts and all the concepts that is there, and you're done with that particular topic. So what are live tests and quizzes? In live tests, you get into the habit of doing a lot of grand tests and a lot of mock tests. Okay, so isme benefit kya hota hai? Once you go to give your main exam, you should be into the habit of giving many, many grand tests. So those who have already prepared throughout the year and are going to take up the NEET PG exam this year in September, so please get into the habit of sitting and solving the grand tests. So that is going to help you practice your brain or train your brain very, very nicely to sit and solve MCQs in that particular duration of time. ठीक है, अगर आपके brain को ये पता है कि हाँ एक question से दूसरे question पे कैसे shift करना है, how to focus on the concepts that you have learned, because the exact exam is going to be a mixture of questions. You won't get it in a particular order of topics. So you should be trained enough to sit and practice MCQs कि इतने 2 घंटे में मैं कितने MCQs कर सकता हूँ, and you have to come up with the right answers. So grand tests कैसे देने हैं? बिल्कुल सीरियसनेस के साथ, जैसे आप नीट पीजी का मेन एग्जाम दे रहे हो. बट जब आप नीट पीजी का एग्जाम देने जाओगे तो वो कैसे देना है? बिल्कुल कूल होके, जैसे आप ग्रैंड टेस्ट देने जा रहे हो. ठीक है, सो देन वी हैव द स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस. स्ट्रक्चर्ड कोर्स का क्या बेनिफिट है? दे आर गोइंग टू क्रिएट अ स्केलेटन सो दैट यू नो वॉट इज टू बी स्टडीड, हाउ मच टू बी स्टडीड, ठीक है, और कितना पढ़ना है किस सब्जेक्ट से. सो यू गेट अ स्ट्रक्चर फॉर योर कंप्लीट सिलेबस. देर आर 19 सब्जेक्ट्स दैट नीड टू बी स्टडीड फॉर योर नीट पीजी एग्जाम. सो आपको पता होना चाहिए कब, कहाँ, कितना, कैसे पढ़ना है. सो ऑल ऑफ दैट इज कवर्ड थ्रू दी स्ट्रक्चर कोर्सेज. सो यू गेट टू नो कि हाउ मच यू हैव टू स्टडी फ्रॉम विच सब्जेक्ट एंड हाउ कैन यू स्टडी इट. सो इंटरेक्ट विद द टॉप एजुकेटर्स, क्लियर योर डाउट्स, गेट टू नो वट आर द हाई यील्डिंग टॉपिक्स एंड वट आर द इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट यू नीड टू कवर फॉर दीज एग्जाम्स.
देन यू हैव द अनलिमिटेड एक्सेस. अनलिमिटेड एक्सेस का क्या बेनिफिट है, अब अभी मैं जैसे क्लास 11 o'clock ले रही हूँ, मे बी मोस्ट ऑफ यू माइट बी बिजी इन योर शेड्यूल्स, मे बी सम ऑफ यू मस्ट बी इन द हॉस्पिटल्स डूइंग योर ड्यूटी, सम ऑफ यू मस्ट बी फिनिशिंग योर ड्यूटीज, कमिंग बैक पोस्ट ड्यूटी, स्लीपिंग. सो इसमें क्या होता है, यू कैन मिस अ लॉट ऑफ क्लासेस. सो अनलिमिटेड एक्सेस में क्या बेनिफिट है, यू गेट द रिकॉर्डेड एंड द लाइव कोर्सेज बोथ, सो दैट वट एवर यू मिस यू कैन लिसन टू दोज लेक्चर्स एंड प्रिपेयर दैट पर्टिकुलर टॉपिक इन द कम्फर्ट जोन ऑफ योर ओन स्टडी रूम. ठीक है, सो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी हैव इन द प्लस सब्सक्रिप्शन. So iconic subscription is another concept that we have. What is the benefit of doing iconic? Iconic का क्या फायदा है, आपको दो huge platforms in our country, one which is obviously an academy and the other one is the prep ladder. So you get to know what are the contrast of questions and what are the kind of MCQs that can be framed. So this is going to give you an idea कि what are the type of questions that you can get in the exam and how can you prepare for these MCQs. So अगर आप दो अलग अलग platform के questions solve कर रहे हो, दो अलग अलग जगह से अगर आपको पता है कि हाँ यू आर गुड इनफ टू सॉल्व दीज क्वेश्चंस एंड यू हैव लर्न दी कॉन्सेप्ट्स, इट्स गोइंग टू बिल्ड अप सेल्फ कॉन्फिडेंस फॉर यू. सो प्लीज टेक अप द आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द नीट पीजी एग्जाम और द एम्स एग्जाम. इससे आपको ये बेनिफिट होगा कि आपके अंदर की कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगी कि हाँ अगर क्वेश्चन कोई और भी बनाता है, ऐसा नहीं कि अनअकैडमी का थ्योरी पढ़ा तो अनअकैडमी के क्वेश्चन सॉल्व हो रहे. इफ यू आर गोइंग टू सी एनी अदर क्वेश्चन बैंक एंड यू आर एबल टू सॉल्व, इट इज गोइंग टू इंक्रीज योर ओन सेल्फ कॉन्फिडेंस. ठीक है, सो आइकॉनिक में यू गेट अगेन live classes and batch courses, live tests and quizzes, video lectures and rapid revision courses. Okay? Now another new thing that we have is the integrated clinical batch. So what is there in the integrated clinical batch? It is to save your time and help you learn and memorize and practice and revise all the important high yielding topics that are going to come up in your exam. ठीक है, यहाँ पे we have clubbed the various clinical subjects जैसे medicine with radiology, ortho with anatomy. So the teachers have been defined, all the top educators are there who are going to help you revise. The hours have been described and the times have been given. So what can you do? Attend these classes. If you are going up for the upcoming NEET PG exam, it is going to help you practice all the high yielding topics in that particular time. ठीक है, so जो भी dates आपको announce हो गए हैं, if you are able to attend, please do attend these high yielding revision points. It's a marathon revision. And those who are preparing for the FMG course, we also have got the focus FMG batch that is for a duration of 6 months. So what it is going to do, it is going to help you live interactive classes, doubt clearing sessions, all the PDF of the notes, tests and discussions, integrated approach and the recorded version of the classes. So you can easily listen to all the complete course and prepare for your FMG exam as well. So the last mile to NEET PG 2021, jo bhi sun rahe ho and you're going to attempt the exam on 11 September 2021, please go and join this course. There is still a lot of days left and you can easily revise through these top educators the important high yielding concepts that is needed for your exam preparation. So sare subjects cover honge, all the tests and discussions would be done. Live interactive classes can occur and grand tests are also included in this. So it is going to help you revise through all these important concepts and you can easily sail through your NEET PG exam. Ek hi cheez ko bar bar revise karna, that is the most important thing. So you should complete 2 to 3 sets of revision before you go for your NEET PG exam. And all of those who are listening and you are freshers and relaxed enough to appear in the next year's exam, so we also have got a package for you that is for 6 months, which is the target next 2022 exam. Again, you would get all the live classes. Okay, hello everyone, those who are joining now, you would again get live interactive classes, tests and discussion, doubt solving sessions, integrated approach and PDF of the notes for the session. Okay, so you can target the next NEET exam also and you can join this for your better preparation. So all those who are into prof preparation, there is prof year 3 batch. What is going to be benefit, you can join this batch to take up all the foundation courses. जिन्हें अपने subjects अभी prof exam of point of view से join करना, you can join this course and you can prepare for your prof exam also and you can top your NEET PG also. ठीक है, so that is the benefit. So the subscription I was talking about, that is the 2 month subscription for your last mile to NEET PG exam. ठीक है, I'm Dr. Kavita Srivastav. Hello for those who are joining now. I'm your pediatric educator on Unacademy. So last 2 months for your subscription for NEET PG, it's not very costly, it's only 6750. So please go ahead and join the subscription.
And if you're going to take this subscription, you can easily prepare for all the revision that is going to happen for the NEET PG exam. And 12 plus 2 offer is still there. If you take this offer, you're going to get extended period to access your course for another 2 months. So whatever you have missed through, you can attempt in that particular 2 months. So every good thing has got a limited time offer. So Iconic subscription ka bhi limited time hai. As per my personal opinion, I would tell you to join it for at least 36 months or a 24 month, the cost of which you can see has drastically reduced. So isse kya benefit hoga? You can easily do this because you have to revise everything from one particular source. Don't switch over from subject and subject, and don't switch over from the source of notes that you have studied from. Ek hi jagah se bar bar concept revise karna hai, ek hi concept ko apne dimag mein clear rakhna hai. So to do that you need to have a good set of platform from where you can revise and prepare. Okay, so if you take the Iconic subscription, you definitely get an academy and the prep ladder question banks and the lectures and everything. So 4-year subscription is also there. Those who are into MBBS and is planning to top the MBBS exam and the NEET PG exam, so you can take the 4-year subscription. What is the benefit? So here you are going to get all the subjects over here, the 19 subjects, which can be prepared very nicely for your exam. So the cost of which is not very high. It's only 60,000 for plus and 75,000 for the Iconic subscription. So if you cut it short again to your monthly basis, it's not very, very high. ठीक है, आप आराम से इसे अफोर्ड कर सकते हो. एंड यू कैन इजिली प्रिपेयर फॉर ऑल द 19 सब्जेक्ट्स इन अ स्ट्रक्चर्ड पैटर्न एंड यू कैन सेल थ्रू योर ऑल द प्रॉफ एग्जाम्स एंड ऑल्सो थ्रू द नीट पीजी एग्जाम. ठीक है, सो टू सम इट अप ऑल टू ऑल दोज हु वर लिसनिंग टिल नाउ, सो वी हैव गॉट अ प्लस सब्सक्रिप्शन and we have an Iconic subscription. Iconic is a kind of 5-star subscription that I would rate. It is going to help you a lot, get a lot of self-confidence in how to prepare for your exam, because you get exposed to two important platforms in the country where you can practice all the MCQs and you can see that yes, you are able to solve questions and understand what is being taught to you. ठीक है, सो अगर आप लेते हो कोई भी सब्सक्रिप्शन, टेक इट फॉर अ गुड ड्यूरेशन ऑफ टाइम सो दैट यू हैव एक्सेस टू दीज पर्टिकुलर मटेरियल्स फॉर अ अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ टाइम एंड यू गेट टू रिवाइज अगेन एंड अगेन. सो एटलीस्ट 48 मंथ्स और 36 मंथ्स यू कैन टेक दी सब्सक्रिप्शन फॉर. अगेन यू सी, इफ यू कट इट शॉर्ट टू योर पर मंथ कॉस्ट, इट इज नॉट एट ऑल वेरी वेरी हाई. इतना तो आप आराम से स्पेंड कर देते हो. ठीक है, सो यू कैन टेक दीज सब्सक्रिप्शन एंड प्लीज सेल थ्रू योर नीट पीजी एग्जाम वेरी वेरी इजिली. गो थ्रू ऑल द रैपिड रिविजन कोर्सेज, ऑल द हाई ईल्डिंग पॉइंट्स एंड एवरीथिंग. ठीक है, सो इट इज गोइंग टू हेल्प यू अ लॉट. वेन एवर यू हैव टू सब्सक्राइब, येस देर इज डिस्काउंट ऑब्वियसली. जब भी आप ऐप पे जाते हो, आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना है, वट एवर सब्सक्रिप्शन यू लाइक, स्पेशली द आइकॉनिक एंड द प्लस सब्सक्रिप्शन, प्लीज गो अहेड, क्लिक on the purchase and you only have to put my code, that is Kavita S10. Okay, once you put this code, the prices will drop down drastically and you would get special offers on your subscription so that you can easily prepare for your exam, and the validity for the same is as per what you have chosen, either 48 months or 36 months. Okay, so all those who are joining now, today we are going to discuss a very important topic in pediatrics, that is the pediatric psychiatry part 1. This is just the part 1 of this topic. It's a highly neglected topic from pediatrics, therefore I thought that I'm going to give you a little bit of information on this topic. So you should know that psychiatric and mental illnesses in pediatrics is very, very important. So all of those who have read pediatrics and all of those who are into the process of reading, or all of those who have planned to read pediatrics after this class, so please go through pediatric illnesses in the mental disorder chapter. So it is very important to know these important clinical conditions. Today we are going to discuss about autism spectrum disorder and ADHD. So please leave a thumbs up. Those who are listening to the class, can we start with the class? Anything you have to ask about before starting the class? Good morning to all those who are joining. So today we are going to discuss about the pediatric mental illnesses and the pediatric psychiatry part, which is the part 1 of the topic that we are going to discuss. Okay, so fatafat we are going to start with the topic now. All those who are ready, so please start to listen to this topic. It's very, very important for your exam and you have to learn the basics of these two important disorders, that is autism spectrum disorder and ADHD. So first things first, autism spectrum disorder. Naam kya bata raha hai? Autism spectrum disorder. What does that mean? Now autism spectrum disorder is not a single disease, which it used to be, that was only autism. It is a spectrum of clinical conditions. Theek hai? Pehla cheez aapko kya yaad rakhna hai? It is a spectrum of disorders. That means there are many, many disorders
डिसऑर्डर्स विच हैव बीन इंक्लूडेड अंडर दिस. ऐसा क्यों किया गया पेडियाट्रिक्स में? दिस हैज बीन डन बिकॉज इट इज द काइंड ऑफ बिहेवियरल डिसऑर्डर विच हैज बीन क्लब टुगेदर. सो इन ऑल द डिसऑर्डर्स वेयर यू सी दिस काइंड ऑफ बिहेवियर एज द ऑटिज्म, दे आर नोन एज ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर. नाउ ऑल ऑफ दोज हु आर लिसनिंग, हैज एनी वन ऑफ यू सीन द मूवी माई नेम इज खान? What is Shahrukh Khan trying to do in that movie? What is he trying to behave like? Anything that you have picked up, please put in the chat box. What was the kind of behavior that you noticed if you have watched the movie? If not, you can spare out some time and go and watch. Today's a Sunday also, so you can watch a movie. So please put in the chat box if you remember anything from the movie. What was the kind of behavior that he was doing? Anything that you noticed? ठीक है. सो इन दैट द मूवी वॉज बेस्ड ऑन द काइंड ऑफ बिहेवियर विच इज नोन एज ऑटिस्टिक बिहेवियर. ठीक है. सो ऑटिस्टिक बिहेवियर का मतलब क्या होता है? दैट इज व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी. सो प्लीज सी द डेफिनेशन फर्स्ट. वेरी वेरी सिंपल. द वर्ड्स आर गोइंग टू बी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. यू डोंट हैव टू मग इट अप. जस्ट अंडरस्टैंड द कंसेप्ट एंड यू आर डन विद द टॉपिक. ठीक है. सो इट इज अ कॉमन न्यूरो डेवलपमेंटल एंड बिहेवियरल डिसऑर्डर ऑफ चाइल्डहुड. न्यूरो डेवलपमेंटल क्यों कह रहे हैं? न्यूरो डेवलपमेंटल कहने का क्या मतलब है? न्यूरो कहने का मतलब इट हैज समथिंग टू डू विद द सीएनएस. ठीक है. सो द सीएनएस पार्ट ऑफ द पेशेंट इज डेफिनेटली अफेक्टेड. एंड डेवलपमेंटल कहने का मतलब क्या है? द डेवलपमेंट ऑफ द पर्सन दैट इज द चाइल्ड इज गोइंग टू बी अफेक्टेड. सो देर आर सर्टन थिंग्स विच इज गोइंग टू एक्ट फ्रॉम द आउटसाइड दैट इज गोइंग टू अफेक्ट द डेवलपमेंट ऑफ द चाइल्ड. एंड देर आर न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स ऑल्सो विच इज गोइंग टू अफेक्ट द ब्रेन ऑफ द चाइल्ड. सो इट इज अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर. And also it is a behavioral disorder of childhood. So what is the main problem that occurs? The main problem is nothing to do with any kind of milestone. It is only the behavior of the person which is affected. ठीक है. Behavior affect होता है. And please remember, if you have attended my lecture on pediatric milestones, you would know that there are four main domains of milestone development. That is gross motor, fine motor, social and language, right? तो ये याद रखना है कि ऑटिज्म में सोशल और लैंग्वेज इज द थिंग विच इज गॉन. ठीक है. वन कीवर्ड दैट आई विल टेल यू टू रिमेंबर फॉर द एंटायर टॉपिक ऑफ ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर इज टू कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड बस ये याद रखना है. यू कैन अंडरस्टैंड द होल टॉपिक वेरी वेरी इजिली. ठीक है. सो लेट अस सी हाउ कैन यू इमेजिन एवरीथिंग ऑन दिस स्मॉल लिटिल कीवर्ड दैट इज कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. ठीक है. सो न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर क्यों है? क्योंकि सीएनएस इन्वॉल्व्ड है एंड डेवलपमेंट ऑफ द बेबी इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज एंड सोशल माइलस्टोन इज अफेक्टेड. एंड ऑल्सो इट इज अ बिहेवियरल डिसऑर्डर. दैट इज द ओनली थिंग दैट इज गोइंग टू हैपन. सो हाउ विल द बेबी बिहेव? द बेबी इज गोइंग टू हैव इन अप्रोप्रिएट सोशल communication, emotional, cognitive and adaptive abilities. That means the person is not going to be social. There is going to be inappropriate social interaction, inappropriate communication. That means the person is not able to communicate properly. जो उन्हें बोलना होता है, जो express करना होता है, they are not able to do. Inappropriate emotional abilities. So they cannot express their emotions. If you see an autistic child, you would know that they are not able to express their emotions. If you are going to crack a joke, maybe they will not laugh at all. If something serious has happened, maybe they will keep on laughing on it. So it is an inappropriate emotional gesture. There can be inappropriate cognitive and adaptive abilities. That means their ability to understand and to react to something is not going to be appropriate. So kya kya effect hoga? Unka social gesture, उनका कम्युनिकेशन, उनका इमोशन एंड उनका कॉग्निटिव एंड अडैप्टिव एबिलिटीज. ठीक है. मैंने क्या कीवर्ड याद करवाया? कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. सो कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड कैसे होगा इंसान? वंस ही हैज गॉट इनअप्रोप्रिएट सोशल जेस्चर्स. सो इफ द पर्सन इज नॉट एट ऑल सोशल, ही इज गोइंग टू बी कट ऑफ. इफ द पर्सन इज नॉट एबल टू कम्युनिकेट प्रॉपरली विद अदर्स, द पर्सन वुड गेट कट ऑफ. इफ द पर्सन डज नॉट हैव एनी रिस्पेक्ट टू द इमोशंस, नॉट अंडरस्टैंडिंग द इमोशंस ऑफ द पर्सन इन द फ्रंट, ही इज गोइंग टू गेट कट ऑफ. इफ द पर्सन इज नॉट having any understanding and adaptability to the environment, he is going to get cut off. ठीक है. clear definition, कुछ mug up करने की जरूरत नहीं है. just remember the definition in terms of a keyword that is cut off from the world. ठीक है. so it is neurodevelopmental disorder and behavior disorder of childhood which is characterized by inappropriate social communication, emotional, cognitive and adaptive abilities. so all of that is going to be inappropriate. therefore what is going to happen later on in the life? the person is going to have a functional impairment. So what will happen if the childhood has not been picked up and the autism has not been treated? Once the person grows up in life till adulthood, what is going to happen? Functional impairment. Obviously, if the person has not been taught about how to behave in the society,
and communication skills, he's not going to be able to work, he's not going to be able to earn, and it is going to leave himself a functional impairment. Very, very important in the definition, this condition should not be explained by any other cause. So you should always be very sure there is no other cause of CNS origin which is leading to this kind of presentation. Aisa presentation aur kahan pe ho sakta hai? Can anybody guess? Where, what are the other clinical conditions where the person can have features of autism, or it can mimic autism, or it comes as a differential of autism? ठीक है, सो इफ अ पर्सन हैज ग्लोबल डेवलपमेंटल डिले बिकॉज एनी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर इज देयर और एनी अदर जेनेटिक डिसऑर्डर इज देयर एंड द पर्सन हैज क्लासिकल सोशल और लैंग्वेज माइलस्टोन गेटिंग अफेक्टेड. ठीक है, सो इस कंडीशन में क्या होगा, अगर उसका खुद का सोशल लैंग्वेज माइलस्टोन अफेक्टेड है बिकॉज ऑफ एनी अदर प्रॉब्लम एंड लीडिंग टू ग्लोबल डेवलपमेंटल डिले, अगेन द पर्सन इज गोइंग टू हैव पुअर स्पीच एंड पुअर इंटरेक्शन. सो यू कैन गेट कंफ्यूज दैट द पर्सन इज ऑटिस्टिक, बट द ट्रीटमेंट फॉर जीटीडी एंड ऑटिज्म इज टोटली डिफरेंट. ठीक है, इफ द person has got any isolation problems, if the person has got improper development, it can again lead to conditions which mimic autism. ठीक है, so the definition part is very very clear. It can be asked in various number of structured pattern, but you should know the concept behind it. It is a neurodevelopmental disorder which would lead to impaired social communication, impaired social interaction and restricted and repetitive behavior. ठीक है, दो important concepts जो autism में आपको याद रखनी है, पहला है impaired social interaction और दूसरा है restricted and repetitive behavior. और keyword क्या याद रखना है, cut off from the world. ठीक है, दिस इज द कीवर्ड. अगर बच्चा कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड हो जाएगा, व्हाट इज ही गोइंग टू डू, डेफिनेटली इज नॉट गोइंग टू हैव सोशल कम्युनिकेशन एंड सोशल इंटरेक्शन. एंड व्हेन ही इज कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड, व्हाट विल ही डू, ही इज ऑल लेफ्ट बाय हिमसेल्फ. तो वो क्या करेगा, खुद से तो बोर हो ही जाएगा, ही इज गोइंग टू डू वन जॉब अगेन एंड अगेन. सो रेपिटेटिव बिहेवियर इज गोइंग टू अकर इन दीज चिल्ड्रन, क्योंकि वो तो बेचारा अकेला हो गया तो वो क्या कर सकता है, ही इज गोइंग टू डू समथिंग अगेन एंड अगेन टू एंटरटेन हिमसेल्फ. सो दैट इज हाउ यू कैन इजिली कोरिलेट द डेफिनेशन ऑफ ऑटिज्म. ठीक है, इटियोलॉजी क्या होती है, व्हाई डज अ चाइल्ड टर्न आउट टू बी ऑटिस्टिक. ऑटिज्म की इटियोलॉजी क्या होती है, एज वी हैव डिस्कस्ड, इट इज अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर. ठीक है, न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर का मतलब क्या है, न्यूरोलॉजिकल पार्ट तो है ही इसमें, साथ में डेवलपमेंट इज ऑल्सो अफेक्टेड. ठीक है, सिंपल सी बात है, क्वेश्चन में आंसर होता है काफी बार, तो बस आपको देखना होता है न्यूरो डेवलपमेंटल. सो न्यूरो में क्या अफेक्ट होगा, डेफिनेटली द ब्रेन इज गोइंग टू बी अफेक्टेड. सो देर आर सर्टेन जेनेटिक कॉजेस विच कैन लीड टू improper development of the brain, because of which the patient can be, person can become autistic. And development में क्या होता है, there can be certain environmental factors. There are certain environmental factors which can lead to improper development of the brain. So if you have attended my lesson on growth unit, growth and development of pediatrics, you would know that the second slide that I had put was the factors that affect the growth of the child. ठीक है, उसमें सबसे important factor एक मैंने बताया था, environment. Environment का क्या role होता है in the growth? So once the child is growing in a pediatric age group, the environment that is provided to the child is very very important. So you should know, if the environment is not healthy, the person might not grow properly and the developing brain can be affected. So environment में क्या हो सकता है, if the child is neglected, if the child is having abuse, if the child is adopted, या फिर there is lack of love and care. ठीक है, सो ऑल दीज आर एनवायरमेंटल फैक्टर्स विच कैन अफेक्ट द ग्रोथ ऑफ द चाइल्ड एंड देयरफॉर द ग्रोथ ऑफ द ब्रेन. अगेन, अगर आपने ग्रोथ वाला लेक्चर अच्छे से अटेंड किया होगा, आपको पता होगा मैक्सिमम ब्रेन ग्रोथ कब तक होती है, टिल 2 ईयर्स ऑफ एज. ठीक है, सो इनिशियल ईयर्स ऑफ द लाइफ इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एडिक्वेट डेवलपमेंट ऑफ द ब्रेन. सो इफ द एनवायरमेंट इज नॉट हेल्दी, द पर्सन कैन हैव डिलेड डेवलपमेंट ऑफ द ब्रेन एंड नॉट अ प्रॉपर डेवलपमेंट. एंड ऑल्सो इफ देर आर पर्टिकुलर जेनेटिक कॉजेज विच कैन ऑल्टर द डेवलपमेंट ऑफ द ब्रेन, दैट कैन ऑल्सो लीड टू ऑटिज्म. इसलिए हम इसका नाम क्या रखते हैं, न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर, दैट इज गोइंग टू अफेक्ट द बिहेवियर ऑफ द चाइल्ड. सो प्लीज रिमेंबर, एक सिंगल कॉज नहीं होता है इसकी एटियोलॉजी में, देर इज ऑलवेज अ कॉम्प्लेक्स इंटरेक्शन. There is always a complex interaction. ठीक है, ये complex interaction किसके बीच में हो रहा है, genes and the environment. ठीक है, so both is very very important. Internal and external factors both are going to play a role in the development of autism spectrum disorders. Clear है यहाँ तक? Any doubts if you have, you can put in the chat box. I'll keep answering also. ठीक है, so please understand the topic very very easily.
Okay, I'll tell that in the end of the class how to make mnemonics. So everything is an imagination. I'll tell you four important tricks to crack the exams, which I feel that can be very, very useful. And if you keep attending my lectures, you would know, and maybe you can acquire that particular way of cracking the mnemonics out of it. Okay? So that is how you can easily solve MCQs in your exam. Every human brain is of the same size. Okay? So you should know that it is very important to learn the ways you can do things. After 2 years, brain development is there, but the maximum growth of brain occurs till 2 years. अगर आप अपनी ओपी कहीं भी खोलोगे, उसमें ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में एक सिंपल सा ग्राफ बना है, जहाँ पे 2 years पे ब्रेन ग्रोथ को स्लो डाउन दिखाया है. सो एवरी ऑर्गन हैज अ पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ ग्रोथ एंड अ पर्टिकुलर ड्यूरेशन. इसलिए जो पेरीनेटल इंसल्ट होते हैं, जो पेरीनेटल पीरियड होता है, इफ दैट इज अफेक्टेड देन द ब्रेन डेवलपमेंट इज डेफिनेटली अफेक्टेड. ठीक है, अभी भी ब्रेन ग्रोथ होता है, बट द रेट ऑफ ग्रोथ इज वेरी वेरी स्लो. ठीक है, नाउ मूविंग ऑन टू क्लिनिकल फीचर्स. Very important. How will you guess in your OPDs, or how will you diagnose a case of autism spectrum disorder? So you should know the clinical presentation of these particular cases. मैंने आपको starting में क्या बताया? Keyword क्या याद रखना है? Cut off from the world. ठीक है? This is the only word that you need to remember, and you can confirm everything, and you can understand and correlate all the things of autism under this nutshell ki cut off from the world. ठीक है, so pehla cheez kya hai? Behavior problems. Behavior mein kya ho raha hai? There are core symptoms of autism spectrum disorder, and there are behavioral problems in the patient. ठीक है, there can be sensory issues also, like hypo and hyper responsiveness. So I will teach you about each and every type of behavior that autism is going to have. Apart from this, the patient can have other comorbid medical illnesses. There can be other primary disorders which are underlying in the body, and there can be comorbid psychiatric illness also. So what are the various clinical features that you get in autism? One is the behavior issues, jisme aapke core symptoms hai jo main bhi aapko bataungi. There are other behavior manifestations also. So please remember, every child is different. Theek hai, every child is different. Ye to common si baat hai jo aap sabne suna hoga aaj tak. Every child is different. Therefore, every person who is going to have autism is going to behave differently. To hamare paas do cheeze hoti hai. Ek hota hai core symptom, jo har autistic patient pe definitely it is going to be there. And apart from core symptom, the patient can also have other behavioral issues. It is not that only the core symptoms are going to be present, the patient can have any kind of behavioral issues, right? So that is very important to be known. Ab aa jao core symptoms pe. Cut off from the world. Maine kya bataya tha? Cut off from the world. Theek hai? This is the nutshell and the keyword that you have to remember for everything that you're going to study in autism. So cut off kaise hua? The person is going to have two important clinical patterns. First is deficit in social communication and social interaction. अगर कोई इंसान सोसाइटी में कम्युनिकेट और इंटरेक्ट नहीं कर पा रहा है, ऑब्वियसली वो कट ऑफ हो गया है ना. सो कैसे कट ऑफ हो गया? डेफिसिट इन सोशल कम्युनिकेशन एंड सोशल इंटरेक्शन. ठीक है, ये कैसे होता है? ईदर द पेशेंट इज गोइंग टू हैव सेल्फ सोशल इमोशनल रेसिप्रोसिटी. Another thing is non-verbal communicative behavior and limited social relationship. So social communication mein kaise deficit ho raha hai patient ko? First thing is social emotional reciprocity. How can you explain this term reciprocity? इसका मतलब क्या होता है? अगर आप ऑटिस्टिक बच्चे के सामने कोई इमोशन एक्सप्रेस करोगे, यू विल नॉट गेट द रेसिप्रोकेटेड इमोशन बैक. दैट मींस अगर आपने कोई जोक क्रैक किया एंड यू एक्सपेक्ट द चाइल्ड टू लाफ आउट ऑफ इट, मे बी ही विल नॉट लाफ एट ऑल. सो रेसिप्रोकेशन ऑफ द इमोशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन नॉर्मल डेवलपमेंट. जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ, इफ आई एम ऑल्सो क्रैकिंग अ जोक, आई एम स्माइलिंग. सो यू वुड ऑल्सो ट्राई टू स्माइल बिकॉज इट्स अ जोक, सो इट मेड यू स्माइल. इफ आई एम गेटिंग ऑन अ सीरियस टॉपिक एंड आई एम टीचिंग यू सीरियसली, यू वुड ऑल्सो बी इन अ सीरियस मोड. बट दैट kind of reciprocation of emotion you will not expect out of an autistic child. Agar kisi ki death ho jati hai and everybody is crying and grieving at that particular time, maybe a person who has autism will not express any feeling. He will stay absolutely normal, and maybe later on he could express, or maybe he can even start laughing out of that particular situation. So emotional reciprocity is not there. If you expect a person to react in that particular way, that is going to be affected. That is most important clinical feature that comes in deficit of social communication and social interaction. He is completely cut off from the world. Okay, he loves to stay isolated.
ठीक है, सो इज नॉट गोइंग टू हैव रेसिप्रोकेशन ऑफ इमोशंस. दूसरा क्या है, नॉन वर्बल कम्युनिकेटिव बिहेवियर. सो नॉन वर्बल कम्युनिकेटिव बिहेवियर का मतलब क्या है, अब अगर इस बच्चे को कभी कुछ कम्युनिकेट करना होगा, सो ही इज नॉट एट ऑल एक्सप्रेसिव, ही डज नॉट लाइक टू इंटरैक्ट. व्हाट विल ही डू, ही विल नॉट कम एंड टेल यू दैट यस आई वॉन्ट फूड और आई वॉन्ट समथिंग टू ईट. सो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का मतलब क्या, ही इज गोइंग टू कॉन्स्टेंटली हैव रेपिटेटिव एक्शंस और वेज एंड मेथड्स ऑफ टेलिंग हिज ओन आइडियाज इन अ नॉन वर्बल वे. जैसे ही कैन कीप पुलिंग समथिंग ऑल द टाइम, ऑल द टाइम ही कैन कीप टैपिंग ऑन द टेबल ऑल द टाइम. सो दिस काइंड ऑफ बिहेवियर टू हेल्प यू गेन फोकस टूवर्ड्स हिम इज गोइंग टू अकर. ही विल नॉट सिंपली कम एंड टेल यू वट डज ही वॉन्ट. सो वर्बल कम्युनिकेशन इज गॉन. इसलिए देर इज वॉट वी कॉल इज डेफिसिट इन सोशल कम्युनिकेशन एंड सोशल इंटरेक्शन. इंटरेक्ट करना तो बिल्कुल भी नहीं होता, इज टोटली कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. ठीक है, तीसरा क्या है, लिमिटेड सोशल रिलेशनशिप. सो वी आर टॉकिंग अबाउट सोशल रिलेशनशिप, दैट मींस दैट द चाइल्ड इज नॉट गोइंग टू हैव एनी सोशलाइजेशन. अगर वो किसी से बात ही नहीं करेगा, किसी से इंटरेक्ट नहीं करेगा, तो क्या होगा, उसके जो फ्रेंड्स है, उसका पीयर्स है, एवरीथिंग इज गोइंग टू बी कट ऑफ फ्रॉम हिम. सो सोशल रिलेशनशिप्स आर वेरी मच लिमिटेड इन ऑटिस्टिक पीपल. सो जस्ट रिमेंबर कैसे को रिलेट कर लिया हमने, कीवर्ड क्या बताया था मैंने, कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. इफ द चाइल्ड इज कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड, वट इज गोइंग टू हैपन, डेफिसिट इन सोशल कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन. अगर वो अकेला बैठा है तो उसे पता नहीं कि हाँ रिएक्ट कैसे करना है इमोशंस को, तो रेसिप्रोसिटी नहीं है. अगर वो एक नटशेल में बैठा है तो उसे कम्युनिकेट करना नहीं आता. सो वेन एवर ही फील्स लाइक टेलिंग समथिंग, ही विल नॉट बी एबल टू हैव अ वर्बल कम्युनिकेशन. इफ ही इज इन अ नटशेल, वॉट विल हैपन, डेफिनेटली ही विल नॉट हैव फ्रेंड्स एंड सो मेनी पीयर्स ऑफ हिम. सो सोशल रिलेशनशिप इज ऑल्सो लिमिटेड. समझ में आ गया, कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड इज अ सिंपल कीवर्ड दैट कैन हेल्प यू सॉल्व द एमसीक्यूज. दूसरा क्या होता है, रेस्ट्रिक्टेड एंड रेपिटेटिव बिहेवियर. ये कैसे याद रखोगे, कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड, अगर वर्ल्ड से कट ऑफ है तो क्या करेगा, अकेले खुद के साथ रहेगा. अब खुद के साथ रहते रहते भी बोर हो जाएगा. सो व्हाट विल ही स्टार्ट टू डू, रेपिटेटिव बिहेवियर. रेपिटेटिव बिहेवियर कहने का मतलब एक ही काम को बार बार करना, बार बार करना. जैसे इफ द पर्सन गेट्स होल्ड ऑफ अ पेन एंड ही स्टार्ट स्क्रिबलिंग, इज गोइंग टू कीप ऑन स्क्रिबलिंग, कीप ऑन स्क्रिबलिंग टिल द टाइम यू टेल हिम टू स्टॉप, ही इज नॉट गोइंग टू लिसन. सो रेस्ट्रिक्टिव एंड रेपिटेटिव बिहेवियर मीन्स दैट द चाइल्ड इज गोइंग टू रिपीट अ पर्टिकुलर एक्शन अगेन एंड अगेन विदाउट एनी मीनिंग. ठीक है, सो that is what is the meaning of having a repetitive and a restrictive behavior. Even if you tell him not to do something, he is not going to follow your commands. He is restricted to that particular nutshell of his own world. जैसे एक nutshell होता है कि जो मेरी दुनिया है वो मेरी दुनिया है, तो उसको जो पता है वो वही करेगा. So restricted behavior is going to be very very classical. So he knows how to draw, he is going to keep on drawing and keep on drawing. कोई भी एक काम लेके उसके पीछे पड़ जाना. सो दैट इज वॉट इज नोन एज रिपिटेटिव एंड रेस्ट्रिक्टिव बिहेवियर. ठीक है, सो क्लियर है द कोर सिम्टम्स. इंट्रोवर्ट इज समथिंग एल्स, ऑटिज्म इज समथिंग एल्स. इंट्रोवर्ट इज जस्ट अ वेरी सिंपल बिहेवियरल पैटर्न दैट इज प्रेजेंट इवन इन नॉर्मल ह्यूमंस, इट कैन बी करेक्टेड. बट ऑटिज्म इज अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर. इसमें सीएनएस भी अफेक्ट होता है. देर आर सर्टेन न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स एंड जीन्स विच अफेक्ट द सीएनएस ऑफ द पेशेंट, एंड देर आर डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स ऑल्सो बिकॉज सोशल एंड लैंग्वेज पार्ट इज टोटली कॉम्प्रोमाइज. ठीक है, सो ऑटिज्म इज अ डिजीज, इट इज अ स्पेक्ट्रम ऑफ डिसऑर्डर. And being introvert is very very normal. It can go any time in your life. So restricted and repetitive behavior का मतलब समझ आ गया, and deficit in social communication and social interaction का मतलब समझ आ गया. ठीक है, so as I've already told you the examples very very clearly, still to make you understand more, please remember in your MCQs you can get any statement that is going to give you the example of these sentences that I have told you. ठीक है, so you should always remember the keyword that is cut off from the world. अगर बच्चा कट ऑफ है तो क्या क्या हो सकता है, दैट इज द ओनली थिंग दैट यू हैव टू इमेजिन टू क्लियर दीज कंसेप्ट्स इन योर ब्रेन. सो सोशल इमोशनल रेसिप्रोसिटी वॉज द फर्स्ट पार्ट दैट वी हैड स्टडीड इन द फर्स्ट कोर सिम्टम, दैट इज डेफिसिट ऑफ सोशल इंटरेक्शन. इसका मतलब मैंने आपको पहले ही समझा दिया. इसमें देख लो बुक्स में क्या लिखा है, reduced responsiveness to other people's facial expression. As I told you, the person is not going to reciprocate to your emotions. ठीक है, अगर आपने joke crack किया तो हो सकता है वो हंसे ही ना, उसे कुछ समझ ना आए, समझ भी आए तो is not going to be able to express. So reduced responsiveness to the people's facial expressions. If you're going to smile, maybe he'll not smile back at you. ठीक है, then is absent or delayed response to name being called. ठीक है, so delayed response to name being called. If you have attended my lecture on milestones, which I have taken to much in detail, so you should know what is the time when the person has the response of name being called. Please put down your answers in the chat box. When does a child respond to name being called?
What is the appropriate age for name being called? I can also give you options. So you should know the hacks to crack the MCQs. आपको पता होना चाहिए word association, ठीक है, image based questions के लिए सारी चीजें जो imagination आप create करते हो, story telling होती है, diagnosis of exclusion होता है. So use any of your tricks and tell me the answer. Name being called comes at what age? If you want options, I'll give you 1 year, 2 year, 3 year, 4 year. ऐसे question आते हैं exam में confuse करने के लिए. So please tell me, when does a child have response to name being called? Any guesses also if you want to put. 3 years pe, name being called, okay? 3 years pe kya hota hai? A person starts to go to school. So if a person starts to go to school, school jaane se pehle hamare parents hame kya sikhate hai? Beta, aapka naam kya hai? And whether you are a boy or a girl. So that you don't get lost outside the house. So 3 years is a very late time. 3 years tak to bachche ko apna naam aur gender pata hota hai. 2 years. Okay. 3 years. Any more guesses? 4 year ho gaya, 3 year ho gaya, 2 year ho gaya. Sahi answer reh gaya 1 year. So name being called comes at 1 year of age. How to remember it? If you have attended my lecture on milestones, you would remember. Har ek milestone ka maine trick bataya hai to remember. It's very, very funny, very, very simple to remember. And you can easily correlate with your daily life. 1 year pe kya hota hai? Har bache ka first birthday party aati hai. Har bache ka first birthday party hota hai 1 year of age pe. What happens in the first birthday party? The baby is standing in middle of the room trying to cut the cake and everybody is calling the baby to wish him. So what is the baby going to do? He's just going to turn his head and respond to where his name is being called. He's going to keep running from here to there because everybody is calling the baby to wish the baby. Theek hai, first birthday party pe to yahi hota hai. Sab aate hain bacche se milne. सब उसको विश करते हैं, उसको गिफ्ट देते हैं. जो भी आएगा बच्चे का नाम पुकारेगा, वो भागता हुआ अपना गिफ्ट लेने आएगा. सो जस्ट इमेजिन द सिंपल थिंग एंड यू आर डन विद द एमसीक्यू. नेम बीइंग कॉल्ड इज द रिस्पांस दैट कम्स एट 1 year ऑफ एज. सो ऑटिज्म में क्या होगा? जो बच्चा है उसे कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है, उसे कोई मतलब नहीं है कि कौन मेरे लिए क्या लेके आया. सो ही डज नॉट हैव एनी रिस्पॉन्स टू नेम बीइंग कॉल्ड. इफ यू एक्सपेक्ट अ रेसिप्रोकेशन ऑफ इमोशन दैट यू हैव कम टू हिज बर्थडे पार्टी एंड यू हैव ब्रॉट अ गिफ्ट फॉर हिम एंड ही इज गोइंग टू कम रनिंग टू यू, दैट इज नॉट द थिंग दैट एन ऑटिस्टिक चाइल्ड इज गोइंग टू डू. तो रेसिप्रोकेशन ऑफ इमोशन इज टोटली गॉन इन ऑटिज्म. ठीक है, तीसरा एग्जाम्पल क्या दिया? रिड्यूस्ड एंड एबसेंट रिस्पॉन्सिव सोशल स्माइलिंग, दैट आई ऑलरेडी टोल्ड यू. जैसे इफ आई एम क्रैकिंग अ जोक, आई एम स्माइलिंग. जो भी लोग लेक्चर सुन रहे, दे वुड ऑल्सो फील लाइक स्माइलिंग बिकॉज इट्स अ जोक. सो दैट रेसिप्रोकेशन ऑफ इमोशन, इफ यू स्माइल एट एन ऑटिस्टिक चाइल्ड, मे बी ही विल नॉट स्माइल बैक एट यू. सो दैट इज गॉन. सो जस्ट रिमेंबर द कीवर्ड्स, कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड एंड यू आर डन विद द एमसीक्यू. ठीक है, सो सोशल इमोशनल रेसिप्रोसिटी क्लियर हो गया. दूसरा प्रॉब्लम क्या होता है सोशल कम्युनिकेशन डेफिसिट में? नॉन वर्बल कम्युनिकेटिव बिहेवियर. ठीक है, नॉन वर्बल कम्युनिकेटिव बिहेवियर कहने का मतलब जो कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं दैट इज कम्प्लीटली गॉन. ठीक है, सो कम्युनिकेशन कैसे होता है? सिंपली इफ यू आर फीलिंग थर्स्टी यू विल गो टू योर मदर एंड टेल मी, मम्मी पानी दो. सो दैट इज सिंपल कम्युनिकेशन. सो दैट इज समथिंग व्हाट एन ऑटिस्टिक चाइल्ड इज नॉट गोइंग टू डू. ही विल नॉट हैव एनी सोशल स्माइल. स्माइल से कम्युनिकेट करना, कोई जेस्चर से कम्युनिकेट करना. ठीक है, इफ यू आस्क की आर यू हंगरी, ही विल नॉट नॉड हिज हेड एंड टेल यस आई एम हंगरी. ठीक है, सो पुअर जेस्चर्स एंड पुअर फेशियल एक्सप्रेशन इज समथिंग दैट एन ऑटिस्टिक चाइल्ड इज गोइंग टू हैव. लैक ऑफ गेज स्विचिंग इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. सो जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, अगर मैं कोई जोक क्रैक कर रही हूँ, सो आई एम ट्राइंग टू स्माइल एंड मेक इट लिटिल फनी. बट वेन आई एम कमिंग टू टीचिंग यू अ वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, आई ऑल्सो गेट सीरियस एंड यू ऑल्सो गेट सीरियस एंड ट्राई टू लिसन टू इट. सो द गेजिंग ऑफ स्विचिंग ओवर फ्रॉम वन to another, one expression to another, that is what a normal person does. But an autistic child will not have this appropriate gaze switching. कहने का मतलब अगर वो हंसने के मोड में है तो वो हंसता ही रहेगा. ठीक है, इवन यू हैव नॉट क्रैक्ड अ जोक एंड ही हैज स्टार्टेड लाफिंग, मे बी ही विल कीप ऑन लाफिंग. सब किसी की डेथ भी अगर हो जाती है एंड ही इज इन टू द सिचुएशन, मे बी ही विल नॉट बी एबल टू स्विच ओवर फ्रॉम दैट पर्टिकुलर इमोशन, ही विल कंटिन्यू लाफिंग. सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हाउ टू understand these kind of kids. So non-communicative, non-verbal communication mein kya ho gaya? The person is going to have poor eye contact, poor social gestures, poor facial expressions and lack of gaze switching. Theek hai? So communication is very very affected in autism. Teesra cheez kya hai? Lack of social relationships. Very simple to understand, cut off from the world.
अगर वर्ल्ड से ही कट ऑफ है तो सोशल रिलेशनशिप्स कैसे बनेंगे? सो वी आर टॉकिंग अबाउट सोशलाइजेशन, नॉट द रिलेशनशिप्स, वी आर टॉकिंग अबाउट द सोशलाइजेशन. ठीक है, सो सोशलाइजेशन नहीं होगा उस बच्चे में, दैट मीन्स इज नॉट गोइंग टू हैव फ्रेंड्स, इज नॉट गोइंग टू प्ले इन अ ग्रुप. नीट यूजी, नीट यूजी, इट्स फॉर नीट यूजी ऑल्सो समबडी इज रिक्वेस्टिंग. नीट यूजी इज लॉन्ग बैक, आई थिंक आई फॉरगॉटन एवरीथिंग. सो आई हैव, आई एम ऑलरेडी इन टू एमडी पीडियाट्रिक्स एंड डन माई एमडी पीडियाट्रिक्स, सो आई एम ट्राइंग टू टीच ओनली पीडियाट्रिक्स. ठीक है, सो सोशल रिलेशनशिप में क्या होता है, बच्चे को रिलेशनशिप जो होती है विद अदर पीपल, विद हिज फ्रेंड्स एंड हिज पियर्स, दैट इज गोइंग टू बी लॉस्ट. ठीक है, सो देयर इज लिमिटेड इनसाइट, रिड्यूस्ड एंड एब्सेंट शेयरिंग ऑफ एंजॉयमेंट. ठीक है, अगर आप चाहते हो कि ऑटिस्टिक बच्चा बैठ के 4-5 जनों के ग्रुप में आराम से खेल ले, बोल ले, दैट इज नॉट गोइंग टू हैपन. सो इज नॉट गोइंग टू शेयर हिज ओन पर्सनल एंजॉयमेंट, इज नॉट गोइंग टू शेयर हिज ओन एक्सप्रेशन. सो देयर इज डिफिकल्टी इन शेयरिंग इमेजिनेटिव प्ले. सो इफ यू थिंक कि प्लेइंग कोऑपरेटिवली इन अ ग्रुप इज गोइंग टू बी एक्सपेक्टेड आउट ऑफ एन ऑटिस्टिक चाइल्ड, यू आर रॉन्ग. इफ यू आर गोइंग टू मेक हिम अ पार्ट ऑफ द ग्रुप, he is going to run away because he does not interact with anybody. So cut off from the world. And absence of interest in peers. If you tell a lot of, like 4 year ka bachcha hai autism hai, 4-5 saal ke bachche bhi aa jaye uske saath, so he will not have any interest to play with them. So that is what is known as restricted social relationships. Theek hai, clear hai sabko? Cut off from the world is one keyword that I told you. Can you correlate every clinical feature from this keyword? I think everything should be clear to you. Any doubts, please put in the chat box. So just remember, autism spectrum disorder means cut off from the world. ठीक है, इससे आपको पहला 4 symptom भी clear हो जाएगा. That is your non-verbal communication skill, your defect in social interactions and limited social relationships. और जो दूसरा है वो होता है restricted and repetitive behavior. अगर कट ऑफ ही हो गया वर्ल्ड से तो अकेले क्या करेगा, खुद के साथ ही कोई रिपीटेड एक्शन या रिपीटेड बिहेवियर इज गोइंग टू हैव. सो दैट इज नोन एज रिस्ट्रिक्टेड एंड रिपीटेड बिहेवियर. ठीक है, इसका क्या मतलब होता है, रेस्ट्रिक्टिव एंड रेपिटेटिव बिहेवियर. जैसे मैंने आपको एग्जांपल्स बता दिया कि वो अकेले बैठा होगा तो ही इज गोइंग टू कीप ऑन डूइंग वन थिंग अगेन एंड अगेन एंड अगेन. अगर आप उसको मना भी करोगे करने के लिए, ही इज गोइंग टू बी इंस्टेंटली गोइंग टू कीप ऑन डूइंग एट अ पर्टिकुलर एक्शन. So one word that you have to remember for your MCQ is the most important thing, stereotyped motor movement. ठीक है, stereotypical motor movement. This is the classical example why I was telling you in the beginning about the movie My Name Is Khan. So all of you who have watched that movie, you would easily correlate with it. Hello, good morning to all of you, those who are joining. Today we are studying about the psychiatric mental illnesses in the age group of pediatrics. So we are discussing the most important mental disorder, that is autism spectrum disorder. ठीक है, अगर आपने मूवी देखी होगी माय नेम इज खान, सो यू कैन इजिली कोरिलेट व्हाट शाहरुख खान वाज ट्राइंग टू डू. सो देयर इज रेपिटेटिव बिहेवियर एंड रेस्ट्रिक्टिव पैटर्न. ठीक है, कहने का मतलब रेस्ट्रिक्टिव एंड रेपिटेटिव दोनों इंपॉर्टेंट है. रेस्ट्रिक्टिव क्यों कह रहे हैं, अगेन द कीवर्ड, कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. उसको कुछ नया सीखना नहीं है, जो उसकी एक दुनिया सीमित सी है, उसी दुनिया के अंदर जो उसको पता है वो वही काम करेगा. एंड रेपिटेटिव क्यों है, बेचारा अकेला बैठा है, ही इज गोइंग टू गेट बोर्ड, तो एक ही काम को बार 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 करना. ही कैन डू एनीथिंग, ही कैन डू फिंगर मूवमेंट, टैपिंग ऑन द टेबल, ठीक है, एनी काइंड ऑफ मूवमेंट, रनिंग, जंपिंग, लाफिंग, टॉकिंग, किसी एक वर्ड के पीछे पड़ गया तो उसी वर्ड को ही इज गोइंग टू स्पीक हंड्रेड्स ऑफ टाइम्स. सो स्टीरियोटिपिकल मूवमेंट इन टर्म्स ऑफ ईदर मोटर मूवमेंट और स्पीच, बोथ ऑफ देम कैन अकर. Either he can do a particular action again and again and again, or he can speak a word again and again and again. ठीक है, so इसको हम कहते हैं stereotypical movement. It can be anything like hand flapping, ठीक है, finger movement, body rocking, jumping, running. So you should just know the concept, stereotypical movement or speech. That is very very important. दूसरा क्या होता है, इंसिस्टिंग ऑन द सेमनेस. कहने का मतलब मैंने क्या बताया, कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. सो उसकी जो दुनिया एक सीमित सी है, उसी दुनिया के अंदर ही उसे रहना. ही डज नॉट वॉन्ट टू इंटरेक्ट विद एनीबडी, ही डज नॉट वॉन्ट टू लर्न एनीथिंग न्यू. सो जो चीज वो कर रहा है उसको बिल्कुल वैसा ही चाहिए. ही वुड वॉन्ट दैट टू हैपन इन दैट पर्टिकुलर पैटर्न ओनली. अगर वो स्क्रिबल कर रहा है और आपने उसको सर्कल बनाना सिखा दिया, ही विल नॉट डू इट बिकॉज इज गोइंग टू इंसिस्ट ऑन द सेमनेस. उसने जो करना है वो वही करेगा. ठीक है, सो दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. Restricted interest. Restricted interest kyun? Cut off from the world. The one keyword that I have told you, just remember and correlate everything. So if he is cut off from the world, he is not going to have interest. Interest to kab develop hota hai? When we go out to the world, when we see things, when we expose new things, then only we develop interests of doing something. So if he is cut off from the whole world, he is not going to have a lot of interest. So his interests are going to get restricted. Hypo and hyperreactivity to sensory stimuli. This is very important.
Now, you see, an autistic child, as I told you, is going to have inappropriate emotions. So, what do you mean by inappropriate emotions? अगर एक बच्चे के सामने कोई जोक क्रैक कर दिया और उसे हंसी नहीं आई, सो मे बी ही विल नॉट रिस्पॉन्ड एट ऑल. ठीक है, ही विल नॉट लाफ टू योर जोक. मान लो किसी की डेथ हो गई, एवरीबडी इज ग्रीविंग अराउंड, मे बी ही विल स्टार्ट लाफिंग इनअप्रोप्रिएटली एट दैट पर्टिकुलर सिचुएशन. अगर आपने बहुत छोटा सा भी जोक क्रैक कर दिया, ही कैन लाफ लाउड लाइक एनी थिंग, लाफ लाइक क्रेजी. सो हाइपर रिएक्टिविटी एंड हाइपो रिएक्टिविटी, कहने का मतलब किसी एक इमोशन को बहुत ज्यादा एक्सप्रेस करना या किसी एक इमोशन को बहुत कम एक्सप्रेस करना. सो बोथ कैन हैपन इन ऑटिज्म. सो प्लीज रिमेंबर, दे कैन बी हाइपो रिस्पॉन्सिव and they can be hyper responsive as well. ठीक है, so it is very very important to see this point. Hypo hyper reactivity, restricted interests, insisting on the sameness of things, and stereotypical movement or speech. So these all come under restricted and repetitive behavior. ठीक है, so दो important core symptoms जो हमने पढ़े थे, is it clear to all of you? The first core symptom was डेफिसिट इन सोशल कम्युनिकेशन एंड सोशल इंट्रैक्शन, जिसके अंदर क्या आता है, reciprocity goes down, communicative behavior goes down and social relationships goes down, and second was restrictive and repetitive behavior. ठीक है, clear है सबको autism में क्या होता है, what is the clinical presentation? Any doubts please put it in the chat box. ठीक है, सो क्लिनिकल कोर्स में क्या है, जस्ट रिमेंबर इट इज अ लाइफ लॉन्ग डिसऑर्डर. ऑब्वियसली इट इज कॉज्ड एज अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर, सो वंस इट अकर्स इट इज गोइंग टू डेवलप ऑन फर्दर एंड फर्दर. द चाइल्ड कैन नेवर बी फ्री ऑफ ऑटिज्म, इट्स अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर, देयरफॉर द अफेक्टेड फैमिलीज नीड सपोर्ट थ्रू आउट. ठीक है, टिपिकली कब डिटेक्ट होता है ये इंडिया में, इन आवर सेटअप इट इज डिटेक्टेड एट 2 years ऑफ लाइफ. ठीक है, 2 years ऑफ लाइफ पे मोस्टली इट इज डिटेक्टेड इन आर सेटअप, विच इज लिटिल लेट. सो इफ यू हैव अटेंडेड अगेन माई लेक्चर ऑन माइल स्टोन, एट द एंड ऑफ दैट लेक्चर आई हैव टोल्ड यू अबाउट द रेड फ्लैग साइंस. सो वेन वी वर डिस्कसिंग अबाउट द रेड फ्लैग साइंस, यू वुड नो एट विच मंथ वॉट जेस्चर इज अ रेड फ्लैग साइन इन पीडियाट्रिक्स. सो वहां भी मैंने आपको बताया था कि अगर इस एज ग्रुप तक ये फीचर्स नहीं आते, तो इट्स अ रेड फ्लैग साइन फॉर डेवलपिंग ऑटिज्म. सो यू शुड नो हाउ टू पिक अप ऑटिज्म एज अर्ली एज पॉसिबल इन योर क्लिनिकल प्रैक्टिस. ठीक है, सो ऑटिज्म कैन टिपिकली बी रिकग्नाइज्ड वेयर, एट 2 years ऑफ लाइफ. ठीक है, अब क्या क्या होगा, अगर बच्चा ऑटिस्टिक है तो अर्ली चाइल्डहुड में वॉट विल हैपन, हिज लैंग्वेज इज गोइंग टू गेट अफेक्टेड, हिज प्ले and his behavior, that is all that a early childhood person can do. His language will go bad, his playing nature is going to get affected, and his behavior will get affected. Once he goes to middle childhood, what is going to happen, when he goes to school, he is going to have poor scholastic performance at school, and the teachers can call and tell the parents that there's something wrong with the child. So social issues, school issues are going to come. He can go into anxiety and depression also. Anxiety, why? Because of hyper-responsiveness. And depression, why? Because of hyper-responsiveness to the environment. ठीक है? Once he becomes an adolescent, what will happen? He will face all types of adolescent issues. ठीक है? Adolescent health is also very important. वो एक अलग session में I'm going to teach you. So, adolescent issues as the time of growing up is going to be faced by the autistic child. Also, there can be other psychiatric illnesses at the same time. Adult हो जाएगा तो क्या होगा? ऑटिज्म के लोगों को इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट टू गेट अ जॉब. सो यू कैन सी एट मेनी रेस्टोरेंट्स एंड होटल्स ऑल अराउंड द वर्ल्ड एंड इवन इन इंडिया, दे हैव गिवन स्पेशल जॉब ऑफर्स टू ऑटिस्टिक पीपल. ठीक है, बिकॉज दे आर डिफरेंट, दे आर डिफरेंशियली एबल, दैट इज द एग्जैक्ट टर्म दैट वी कॉल नाउ. सो एम्प्लॉयमेंट बिकम्स एन इशू, दे विल हैव प्रॉब्लम विथ रिलेशनशिप्स, दे विल हैव प्रॉब्लम विथ इंडिपेंडेंट लिविंग एंड लीगल गार्जियनशिप. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू फॉर योर एग्जाम, लीगल गार्जियनशिप इज स्टिल नॉट अलाउड for an autistic person. अगर एक autism का person is trying to take or adopt a child, it is legally still not allowed to take a guardianship. ठीक है? So that is the clinical course that a person is going to have. So now the approach to autism. अब आपने देख लिया autism क्या होता है, उसमें patient कैसे behave करता है, आपने diagnosis देख ली कि हाँ in clinical features mein I have to go and look for autism. So how you're going to prove that the person has got autism? So whenever you're going to suspect an autism, either the person is going to be symptomatic or the person can be asymptomatic. Symptoms to wahi sare hain jo maine aapko abhi tak bataye hain. That is, the person can have development, speech or behavior in the young child which is going to be affected. Agar kisi bacche ka speech, ठीक है, लैंग्वेज एंड सोशल माइलस्टोन, सोशल
socialization and speech is affected, then you can easily suspect autism of him. If there is abnormal hearing or vision, okay, that means the person is having poor communication skills. That is again a classical example to suspect autism. If the baby is having sudden scholastic underachievement, school se phone aane lage that the person's grade is falling drastically, theek hai, agar scholastic performance or grades bahut zyada fall kar rahe, again you can suspect autism. If the baby is a lot hyperactive or hyporesponsive, both are important symptoms to pick up autism, and there can be other comorbid manifestations also. Theek hai, asymptomatic hai, so it is your responsibility to pick up autistic people. When you go in your OPDs and when you go and sit in the OPD, you can come across these autistic child. So kab kab aap suspect karoge autism? Agar as a pediatrician you have learnt your chapter on milestone very very nicely and it is on your fingertips, so you should know kis age pe kya development normal hoti hai. So when you go into your pediatric OPDs and you come across these patients who come with developmental delay, or the mothers who come with concerns of language and social interaction of the baby, you would know agar bachcha is mahine ka hai to is time tak ye nahi kar pa raha to red flag sign kya hai. Theek hai, so red flag signs as I have taught you already in the chapter of milestones, please go through that lecture. I have tried to create all the hacks for each and every milestone that is there in pediatrics. Theek hai, so pediatrician can detect the red flag signs during normal developmental visits of the baby. Once you screen that a baby can have autism, what you have to do, you have to refer them for proper workup and treatment. Also very important, starting mein maine kya bataya tha, it is a complex interaction of genetics and environment. ठीक है, कभी भी आपको ऐसा कोई बच्चा मिले जिसके पेरेंट्स ऑटिस्टिक है या उसका कोई सिबलिंग ऑटिस्टिक है, ठीक है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू वर्कअप फॉर दीज पेशेंट्स ऑफ ऑटिज्म हिमसेल्फ. अगर पेरेंट्स ऑटिज्म है या फिर सिबलिंग में ऑटिज्म है, इट इज वेरी वेरी लाइकली दैट द चाइल्ड कैन ऑल्सो डेवलप ऑटिज्म. ठीक है, सो अगर पर्सन एसिम्टोमेटिक भी है और फैमिली हिस्ट्री ऑफ ऑटिज्म लेके आता है तो भी आपको वर्कअप कराना है. अगर आपने खुद से रेड फ्लैग साइंस डिटेक्ट कर लिया है उस पेशेंट में एंड यू फील दैट द पर्सन इज ऑटिस्टिक, देन ऑल्सो यू हैव टू सेंड देम फॉर वर्कअप. और अगर क्लासिकल सिम्टम्स है लाइक डिले इन डेवलपमेंटल स्पीच, डिले इन सोशलाइजेशन, डिले ऑफ सोशल जेस्टर्स, यू हैव टू सस्पेक्ट इट. इफ द पर्सन इज हैविंग एबनॉर्मल हियर and vision, then also you have to suspect. If there is sudden fall in the scholastic or the school performance, then you can suspect. If there is hypo or hyper responsiveness to the environment, then you can suspect. So these are all the spectrum where you have to look for autistic spectrum disorders. Okay, red flag signs, this is your homework. You have to go and listen to the lecture on milestones. Okay, and there you would know what are the red flag signs for picking up autism as early as you can. ठीक है, सो दिस इज योर होमवर्क फॉर टुडे. प्लीज गो एंड लर्न द पीडियाट्रिक माइलस्टोन फ्रॉम द लेक्चर एंड देन यू कैन इजिली नो व्हाट आर द रेड फ्लैग साइंस ऑफ ऑटिज्म. मोस्ट इंपॉर्टेंट दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इज 12 मंथ्स व्हेन द बेबी डज नॉट रिस्पॉन्ड टू नेम. सो इफ यू लिसन टू माई लेक्चर ऑन माइलस्टोन, आई हैव क्लियरली एक्सप्लेन्ड यू. वन ईयर पे क्या होता है, द बेबी कम्स व्हेन कॉल्ड, और कैसे याद रखना ये भी मैंने बताया है. So comes when called is gone at 1 year. So agar ye response nahi aa raha hai, the baby is not showing any response, so that is how it can occur in a pediatric age group, a red flag sign. Theek hai, repeat class on important milestones. Okay, I'll try to take it as soon as possible. Theek hai, so generally now whatever we have studied, we'll sum it up. Autism mein kya kya seekha humne? The patient, the person is going to avoid eye contact and may want to be alone. So one keyword to solve all the question, cut off from the world. Cut off from the world कहने का मतलब obviously eye contact नहीं बनाना उसको किसी से. He wants to stay alone. Trouble in understanding other people's feeling and talking about own feelings. So cut off from the world क्यों है? क्योंकि उसको किसी से interact नहीं करना. So if he doesn't want to interact with anybody, he will not share his feelings. Simple. ठीक है, delayed speech and language development, this is the classical core symptom. There is going to be delay in speech and language skills. क्यों? क्योंकि वो cut off from the world है, is not going to learn how to speak and how to interact, तो उसका speech और language defective हो जाएगा. ठीक है, makes repetitive movements. Obviously, अगर वो कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड है मतलब उसकी दुनिया सीमित है, सो उसमें क्या हो रहा है, उसकी दुनिया सीमित है तो वो भी तो बोर होगा अकेला बैठा बैठा. सो इज गोइंग टू स्टार्ट डूइंग रेपिटेटिव मूवमेंट्स. कहने का मतलब एक ही काम को बार बार करना, उसे भी कुछ करना होगा अपने आप को एंटरटेन करने के लिए. सो इज गोइंग टू डू रेपिटेटिव मूवमेंट्स, जैसे फ्लैपिंग ऑफ द हैंड्स, रॉकिंग, स्पिनिंग, एनीथिंग ही कैन डू, एनीथिंग, स्क्रिबलिंग ऑन अ पेपर, drawing on the wall, anything, or any word also. He can keep repeating a particular word again and again and again.
ठीक है, सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो अनयूजुअल रिएक्शंस टू द वे थिंग्स साउंड स्मेल टेस्ट लुक और फील. ठीक है, सिंपल मैंने आपको क्या बताया, हाइपो एंड हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस. ठीक है, अनयूजुअल रिस्पॉन्स, अगर उसको पता ही नहीं है, किसी के साथ कभी बैठा नहीं, वो कोई इंट्रैक्शन नहीं, इज कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड, सो ही वुड नॉट नो हाउ टू रिएक्ट टू नॉर्मल थिंग्स. इफ यू गोइंग टू क्रैक अ जोक, ही वुड नॉट नो दैट ही हैज टू लाफ. इवन इफ यू डोंट फील लाइक लाफिंग एट अ जोक, जस्ट टू मेक द पर्सन हैप्पी, ही इज गोइंग टू जस्ट शो अ लिटिल स्माइल. सो यू नो हाउ टू रिएक्ट टू नॉर्मल थिंग्स. दैट इज नॉट द केस विद ऑटिस्टिक चाइल्ड, ही वुड नॉट नो हाउ टू रिएक्ट. सो अनयूजुअल रिएक्शंस आर वेरी वेरी कॉमन. जैसे मैंने आपको बताया, किसी की डेथ भी हो जाए, मे बी दे विल नॉट शो ग्रीफ एट ऑल. इवन इफ एवरीबडी इज लाफिंग अराउंड एंड इट्स अ वेरी जोवियल एनवायरमेंट, ही विल नॉट रिएक्ट एट ऑल. सो अनयूजुअल रिएक्शंस आर वेरी वेरी कॉमन. गिव्स अनरिलेटेड आंसर्स टू क्वेश्चंस. ठीक है, अनरिलेटेड आंसर्स टू क्वेश्चंस, अगेन ही डज नॉट नो हाउ टू रिएक्ट टू सिचुएशंस. ऑब्सेसिव इंटरेस्ट्स, नाउ दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट. Why do we need to pick up autistic children? हम pediatrics में क्यों पढ़ रहे हैं autism? हम adult medicine में भी पढ़ सकते थे autism. ठीक है, हम pediatrics में ही क्यों autism इतने इतने देर से पढ़ रहे हैं? It's going to be 1 hour also. Pediatric age group में autism pick करना क्यों important है? पहला तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेवलप पीडियाट्रिक एज ग्रुप में होता है. इफ यू डोंट पिक अप दीज केसेस फ्रॉम द सोसाइटी एंड यू डोंट गिव देम अप्रोप्रिएट मैनेजमेंट एंड अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट इन टाइम, विच इज मेनली बिहेवियरल थेरेपी, दे आर गोइंग टू बी थ्रेट टू द सोसाइटी. ठीक है, कैन यू सी द बिहेवियर दैट दीज ऑटिस्टिक पीपल हैव? दे हैव बिहेवियर ऑफ रेपिटेटिव बिहेवियर. रेपिटेटिव बिहेवियर कहने का मतलब एक ही चीज के पीछे पड़ जाना. ठीक है, एक ही काम को बार बार करना. सो इवन इफ गोइंग टू स्टॉप देम फ्रॉम डूइंग समथिंग, दे विल कंटिन्यू डूइंग इट. बचपन में तो बेचारे सिर्फ स्क्रिबलिंग और ब्रेकिंग ऑफ थिंग्स ये सब कर रहे थे, बट वंस दे गो इन टू अडल्टहुड, इफ दे गेट ऑब्सेसिव इंटरेस्ट, दे कैन बी अ थ्रेट टू द सोसाइटी. इफ दे गेट ऑब्सेसिव इंटरेस्ट, देन वॉट इज गोइंग टू हैपन? दे विल बिकम अ थ्रेट टू द सोसाइटी. दैट इज वाई इट इज इंपॉर्टेंट इन पीडियाट्रिक्स टू लर्न अबाउट ऑटिज्म एंड एज पीडियाट्रिशियंस, सो दैट यू कैन पिकअप दीज केसेस एज अर्ली एज पॉसिबल फ्रॉम द सोसाइटी एंड फ्रॉम योर क्लिनिकल ओपीडीज एंड वेर एवर यू गो. ठीक है, इन बच्चों को आइसोलेट करना, इन बच्चों को स्पेशल थेरेपीज देना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, सो दैट दे कैन हैव अ नॉर्मल लाइफ अहेड. फॉर फंक्शनल डिसेबिलिटी शुड नॉट कम. अनदर थिंग इज इकोलेलिया, दैट इज टू स्पीक अ वर्ड अगेन एंड अगेन एंड अगेन. ठीक है, सो ऑब्सेसिव इंटरेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट वंस दे गो इन टू अडल्टहुड. ठीक है, दैट इज गोइंग टू बी इंपॉर्टेंट. ठीक है, डायग्नोज कर लिया आपने. अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? क्लिनिकल डायग्नोसिस. क्लिनिकल जो हमने अभी तक पढ़ा वो क्लिनिकल डायग्नोसिस थी, हाउ टू यूज योर क्लिनिकल सेंस टू डायग्नोज अ पर्टिकुलर डिजीज. कन्फर्म कैसे करते हैं बाकी चीजों से? कन्फर्म करने के लिए हमारे पास है DSM-5 क्राइटेरिया. प्लीज रिमेंबर, फॉर ऑल योर MCQs, DSM-4 इज गॉन. There is nothing which has got DSM-4 criteria now. All the mental disorders are now going to be classified under DSM-5. I will tell you about the drugs also. The topic has not ended yet. ठीक है, अभी तो हम diagnosis पे. So DSM-5 diagnostic criteria is something which is very very important to be known. And once you apply all the psychometric tools, you can see that the person is autistic. So आपके NEET MCQ के लिए आपको क्या क्या याद रखना है? जो मैंने अभी तक सारी clinical presentation बताई, उसका keyword cut off from the world, उससे आप relate कर सकते हो. डायग्नोसिस के लिए DSM-5 क्राइटेरिया जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जस्ट ब्रीफ अबाउट इट, एंड द यूज ऑफ साइकोमेट्रिक टूल्स जिनके नाम सिर्फ याद रखने. ठीक है, सो दिस इज द एक्चुअल DSM-5 क्राइटेरिया फॉर ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स. बट यू डोंट हैव टू गेट स्केयर्ड. प्लीज डोंट गेट स्केयर्ड विद दिस चार्ट. यू हैव ऑलरेडी स्टडीड एवरीथिंग. इफ यू हैव यूज दैट पर्टिकुलर कीवर्ड कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड, यू कैन अंडरस्टैंड एवरीथिंग. एंड वैसे भी मैंने आपको हर चीज का एग्जाम्पल बता दिया है. ठीक है, सो DSM-5 में क्या है? Two important core symptoms. So I've already told you about the two important core symptoms. One which was deficit of social communication. जिसके अंदर हमने तीन एग्जाम्पल्स पढ़े. Reciprocation of emotion is gone. Non-verbal communication is going to be there. ठीक है, एंड डिफिकल्ट सोशल रिलेशनशिप, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं. सो वही यहाँ पे भी लिखा है, सोशल इमोशनल रेसिप्रोसिटी इज द डेफिसिट, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इज देयर, एंड डेवलपिंग मेंटेनिंग एंड अंडरस्टैंडिंग रिलेशनशिप इज गोइंग टू बी डिफिकल्ट. दूसरा हमने क्या पढ़ा था? रेस्ट्रिक्टिव एंड रेपिटेटिव बिहेवियर ऑफ पैटर्न ऑफ बिहेवियर. ठीक है, इसमें हमने क्या पढ़ा? चार चीजें पढ़ी थी. स्टीरियोटिपिकल मूवमेंट, एक ही चीज को बार बार करना. Insisting on the sameness, जो उसकी दुनिया है उसी में जो उसने सीख लिया वही चीज करनी, उसे चेंज नहीं करनी. तो सेम थिंग हैज टू बी डन अगेन एंड अगेन. हाईली रेस्ट्रिक्टेड
इंटरेस्ट दैट इज एबनॉर्मल इन इंटेंसिटी और फोकस. सो हाईली रेस्ट्रिक्टेड इंटरेस्ट कहने का मतलब जो उसकी छोटी सी दुनिया है उसी में वो रेस्ट्रिक्टेड है. अगर आप उसको कोई नया जेस्चर सिखाओगे ही विल नॉट लर्न इट फ्रॉम यू. ठीक है, सो रेस्ट्रिक्टेड अंडरस्टैंडिंग एंड रेस्ट्रिक्टेड इंटरेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड फोर्थ ऑल्सो आई हैव टोल्ड यू हाइपर एंड हाइपर रिएक्टिविटी टू सेंसरी इनपुट. अगर आपने कोई जोक क्रैक कर दिया मे बी ही विल लाफ लाइक क्रेजी. ठीक है, सो हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस टू अ पर्टिकुलर स्टिमुलाई और हाइपर रिएक्टिविटी टू अ पर्टिकुलर स्टिमुलाई. सो इन अप्रोप्रिएट इमोशन, ठीक है, जो हमने पहले स्लाइड में ही पढ़ा था, इन अप्रोप्रिएट इमोशन दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, ये पूरा याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको बस कीवर्ड याद रखना है कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. स्टेटमेंट्स आर गोइंग टू बी राइट इन फ्रंट ऑफ यू, यू ओनली हैव टू यूज योर कॉमन सेंस व्हिच इज वेरी वेरी कॉमन इन ऑल द नीट पीजी एस्पिरेंट्स. सो अपना कॉमन सेंस यूज करना है, कोरिलेट करना है कि जो मैम ने ये सारी पॉइंट्स बताए थे उससे क्या ये स्टोरी कोरिलेट हो रही है या नहीं. ठीक है, सो दैट इज ऑल दैट यू हैव टू डू. अब आ जाओ साइकोमेट्रिक टूल्स फॉर एएसटी. आपने DSM-5 लगा लिया, वो एप्लीकेबल हो गया. द क्लिनिकल फीचर्स दैट आर गिवन टू यू आर नाउ एप्लीकेबल. Is autism more in males or females? Somebody is asking. So, okay, males and females ka predisposition is not there. But yes, in pediatric age group, it is not there. But if you see the world data, it is more common in males. ठीक है? So, in pediatric age group, basically क्या होता है? Asperger's में भी चले जाते हैं कुछ बच्चे. ठीक है, एंड कुछ जो होते हैं वो अफेक्ट हो जाते हैं रेट सिंड्रोम से. सो पीडियाट्रिक्स में वी डू नॉट हैव अ क्लियर कट प्रीडिस्पोजिशन, बट ओवरऑल इफ यू सी इन द वर्ल्ड पॉपुलेशन, इट इज मोर कॉमन इन मेल्स. ठीक है, तो साइकोमेट्रिक टूल्स ऑफ एएसटी में क्या क्या है, सिर्फ नाम याद रखने हैं आपको. ठीक है, पहला नाम क्या है? कार्स. दूसरा नाम है ADOS. थर्ड इज ADIR एंड फोर्थ इज ISAA. ठीक है, सबके नाम में ए दिख रहा है, ए ए एंड ए. हम क्या पढ़ रहे हैं? ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर. क्या है ये? ए सिंपल वर्ड एसोसिएशन, डोंट गेट कंफ्यूज्ड. कार्स, ADOS, ADIR एंड ISAA, दीज आर द फोर इंपॉर्टेंट टूल्स दैट आर यूज्ड फॉर असेसिंग ऑटिज्म थ्रू आउट द वर्ल्ड. और इंडिया में कौन सा होता है? इंडियन स्केल फॉर असेसमेंट ऑफ ऑटिज्म. दिस इज एक्चुअली यूज्ड इन आवर क्लिनिकल सेटअप टू असेस ऑटिज्म व्हेनेवर अ पेशेंट ऑफ ऑटिज्म इज गोइंग टू कम. ठीक है, सो फुल फॉर्म बस याद रखना है और नाम याद रखने आपको. ठीक है, चाइल्डहुड ऑटिज्म रेटिंग स्केल, Autism Diagnosis Observation Schedule, that is ADOS, Autism Diagnosis Interview, that is ADIR, and Indian Scale for Assessment of Autism, that is ISAA. ठीक है, these are the four important tools that are going to be there. Now, investigations, what are you going to do? Diagnosis हो गया, अब उसका workup करना है, उसको treatment देनी है. So, most important is to evaluate the hearing and the vision. As I have told you, language and speech is affected. ठीक है, देर कैन बी अदर CNS abnormalities which can affect the language, the hearing and the vision. So, eye और ear test कराना है. Now, most important thing क्या होता है? TFT. TFT क्यों करा रहे हैं हम? Almost हर lecture में मैंने आपसे एक question पूछा है. What is the most common cause of preventable cause of mental retardation in India? ठीक है, क्या होता है most important preventable cause of mental retardation in our country? Which has been nationalized in newborn screening program also. It is hypothyroidism. ठीक है, hypothyroidism, please remember, it is so vast in our setup that newborn screening has now given up doing a TSH of every healthy baby. TSH करना ही करना होता है हर बच्चे का, because if you do the TSH, you are going to be able to pick up cases of hypothyroidism. Very good. Those who have answered hypothyroidism, that's very nice. So you have to get the TFT done. ऐसा तो नहीं है, the patient is a case of GDD and you're going to treat him as autistic disorder. ठीक है, EEG is very very important. EEG and MRI of the brain so that you can pick up other CNS causes which can lead to similar presentation. ठीक है, हमने starting में definition में क्या पढ़ा था? ये क्या होता है? It is a neurodevelopmental disorder. ठीक है, so you should know it is a neurological thing and a developmental thing. So neurological part assess करने के लिए आपको MRI और EEG कराना बहुत जरूरी है. TFT कराना है to rule out other causes of GDD and vision and hearing assessment. That is all that you need to know for investigation. So differentials क्या क्या हो सकते हैं, क्या क्या cases है जो आपको confusion create कर सकता है. One thing could be GDD. GDD में क्या होता है, अगर किसी बच्चे का किसी और वजह से social and language milestone gets affected, the person can again have decreased social skills,
जिसके वजह से यू कैन गेट कंफ्यूज दैट द पर्सन इज ऑटिस्टिक. ठीक है, सो ग्लोबल डेवलपमेंटल डिले रूल आउट करना बहुत जरूरी है. एडीएचडी विच वी आर गोइंग टू स्टडी नेक्स्ट, एडीएचडी में क्या होता है, द पेशेंट इज हाइपर एक्टिव. हमने क्या पढ़ा था ऑटिज्म में क्या होता है, इन अप्रोप्रिएट इमोशंस, इट कैन बी हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस और हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस टू द सिचुएशन. सो अगर कोई हाइपर रिस्पॉन्सिवनेस दिखा रहा है बच्चा, यू कैन गेट कंफ्यूज विद वॉट, एडीएचडी. ठीक है, दैट कैन बी अ डिफरेंशियल टू सोशल कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स. अगर बच्चे को सोशल कम्युनिकेशन से ही डर लगता है, व्हाट समबडी राइट नाउ टोल्ड अबाउट इंट्रोवर्ट. ठीक है, अगर किसी को सोसाइटी में इंटरेक्ट करने से, स्टेज पे जाने से, बोलने से, किसी से बात करने से डर लगता है, सो दैट इज सोशल कम्युनिकेशन डिसऑर्डर. सो यू कैन गेट कंफ्यूज दैट दीज चिल्ड्रन आर ऑल्सो ऑटिस्टिक बट दे आर नॉट. सो दैट इज अगेन अ डिफरेंशियल. स्टीरियोटाइप मोटर डिसऑर्डर्स, जितने भी हम मोटर डिसऑर्डर्स पढ़ेंगे इन सीएनएस यूनिट, मोटर डिसऑर्डर्स में क्या होता है, जैसे टिक्स है, ठीक है, कोरियोएथेटोइड मूवमेंट्स है, इसमें क्या होता है, द पर्सन इज नॉर्मल सीएनएस वाइज, बस उनके पेरिफेरल नर्वस सिस्टम अफेक्ट होने के वजह से एंड द ट्रैक्स गेट अफेक्टेड बिकॉज ऑफ विच दे कीप डूइंग अ स्टीरियोटिपिकल मोटर मूवमेंट ऑल ओवर अगेन एंड अगेन एंड अगेन. बट बियॉन्ड स्टीरियोटाइप मोटर मूवमेंट दे डू नॉट हैव एनी डिफिकल्टी इन लैंग्वेज माइलस्टोन्स, दे डू नॉट हैव एनी डिफिकल्टी इन देयर मेंटल इलनेस, आई मीन द मेंटल वेलबींग, द ग्रॉस मोटर माइलस्टोन्स एंड फाइन मोटर माइलस्टोन्स. ठीक है, तो इनकी आदत होती है एक ही पर्टिकुलर मूवमेंट को बार बार रिपीट करना. सो अगेन यू कैन गेट कन्फ्यूज विद दैट थिंग टू ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर. So four important differentials that you have to be clear about: global developmental delay, ADHD, SCD, and stereotypical motor disorders. ठीक है? Another important thing that is the management part. So management में क्या होता है? Now please remember, autism is not a condition that you can completely treat. ठीक है? जो damage होना था वो तो हो गया. Complete treatment नहीं है. It is a multidisciplinary approach. What do you mean by multidisciplinary approach? कहने का मतलब सिर्फ पेडियाट्रिशियन काम नहीं करेगा, देर आर मेनी मेनी पीपल हु आर गोइंग टू वर्क ऑन दीज केसेस. सो यू नीड अ कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रीटमेंट थ्रू अ पेडियाट्रिशियन, थ्रू काउंसलर्स, यू नीड ऑक्यूपेशनल थेरेपी, फिजियोथेरेपिस्ट, एंड मेनी मेनी पीपल कम एंड प्ले अ रोल इन इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ लाइफ. तो हम क्या कर सकते हैं ऑटिज्म के बच्चों के लिए, वी कैन ओनली हेल्प देम गेट डायग्नोस्ड अर्ली. ठीक है, जितने जल्दी डायग्नोज करोगे उतना अच्छा है, एंड वी कैन रेफर देम फॉर स्पेशल management that includes a lot of parts of occupational therapy, physiotherapy, special schooling, language training and social training. ठीक है, so इन बच्चों के साथ क्या होता है, we have to minimize their core features. Core feature दो important थे, that is social interaction में problem होना और repetitive behavior, that is एक ही काम को बार बार करना. तो उस चीज को train किया जाता है so that they can interact socially properly. ठीक है, so minimize the core feature is one treatment to maximize their functional independence and quality of life. So वो आगे जाके adulthood में एक normal जिंदगी जी सके. So for that we try to optimize their independence. We try to teach them everything. Family is going to be highly affected because of autism. Why? Because ultimately family को handle करना है उस बच्चे को. So you have to decrease their stress in the life. Facilitating the development and learning, you have to promote socialization. You have to teach them how to socialize. You have to reduce their maladaptive behaviors. Many a times they get hold of a wrong word and they keep telling all those words again and again and again. So maladaptive behavior, if they get hold into a wrong habit, they will keep doing it again and again. This is stealing होंगे or any kind of wrong activity. So maladaptive बिहेवियर उसे रिड्यूस करना बहुत इंपॉर्टेंट है एंड टू एजुकेट एंड सपोर्ट दी फैमिली. ठीक है, सो दैट इज हाउ यू आर गोइंग टू डू. अब करोगे कैसे, सबसे इंपॉर्टेंट आंसर क्या है ट्रीटमेंट में. अब हमने ये क्या पढ़ लिया था कि न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है एंड देर इज नॉट अ सिंगल ट्रीटमेंट विच इज गोइंग टू कम्प्लीटली ट्रीट ऑटिज्म. सो इनके बिहेवियर को ठीक करने के लिए सिर्फ एक आंसर याद रखना है आपको, दैट इज अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस. ठीक है, हर बच्चा अलग होता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था. Every child is different. So every autistic child is also a child. You cannot differentiate. So autistic child is also different. जो core symptoms हमने पढ़े थे, that is defect in the socialization and repetitive behavior. Yes, all that is right. Structured classroom teaching, behavior therapy, antipsychotics. Behavior therapy is the most important answer that you have to mark. So every autistic child is different. You have to do an applied behavior analysis on these children. कहने का मतलब इन बच्चों के behavior में जो differences है
फ्रॉम द नॉर्मल चिल्ड्रन, यू हैव टू फोकस ऑन दोज पैरामीटर्स एंड ट्रीट देम. अगर उनका सोशलाइजेशन पार्ट वीक है तो यू हैव टू टीच देम टू सोशलाइज प्रॉपरली. ठीक है, सो स्ट्रक्चर्ड टीचिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एज वन ऑफ यू हैज ऑलरेडी मेंशनड इट इन द चैट बॉक्स. सो स्ट्रक्चर्ड टीचिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यू हैव टू टेल देम दो थिंग्स दैट इज लैकिंग विच नीड्स टू बी टॉट इन देम. ठीक है, स्पीच एंड लैंग्वेज थेरेपी इज इंपॉर्टेंट, ऑक्यूपेशन थेरेपी, सोशल इंटरेक्शन एंड सेंसरी इंटीग्रेशन. सो प्लीज रिमेंबर टू इंपॉर्टेंट आंसर्स फ्रॉम हियर, अप्लाइड बिहेवियर एनालिसिस, जिससे आपको ये समझ आ जाएगा कि उस बच्चे के बिहेवियर में मुझे क्या क्या चेंज करना है, एंड अकॉर्डिंगली यू हैव टू प्लान अ स्ट्रक्चर टीचिंग क्लास फॉर देम. ठीक है, सो दिस इज द एंटायर समरी ऑफ दैट वी हैव लर्न अबाउट ऑटिज्म. वेरी वेरी सिंपल. कभी कोई ऑटिज्म का बच्चा है, आपने सस्पेक्ट किया, क्या करोगे? आप एग्जामिन करोगे रेड फ्लैग साइंस है या नहीं. आपने स्क्रीनिंग टेस्ट यूज किया और वो पॉजिटिव आया, यू आर श्योर दैट द पर्सन इज ऑटिस्टिक. ठीक है, या फिर पेरेंट्स, डॉक्टर्स और टीचर्स, दे केम विद द कंसर्न ऑफ ऑटिज्म. So you will take a detailed history, examination, apply DSM-5 criteria, diagnose the child for autism, and you will send him for complete evaluation and workup. Once the patient has been diagnosed that the patient is autistic, what is going to happen? You will counsel the parents and plan all the investigation that we have studied. EEG tha, MRI tha. ठीक है, ये सारे इन्वेस्टिगेशंस करने के बाद वी आर गोइंग टू गिव देम फॉर इंटरवेंशन. इंटरवेंशन में जो अभी हमने सारी चीजें पढ़ी वो सारे पार्ट से इंटरवेंशन के. सो दैट इज द अप्रोच टुवर्ड्स ऑटिज्म. अनदर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर योर एमसीक्यू, एम चैट स्कोर कहाँ यूज होता है? इट इज यूज इन ऑटिज्म. नो, इट इज यूज इन ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर. ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स में यूज होता है. मैंने स्टार्टिंग में आपको बता दिया था, बिकॉज ऑफ द चेंज इन द बिहेवियर, नाउ दिस कंडीशन इज नॉट ओनली ऑटिज्म, इट इज अ स्पेक्ट्रम ऑफ ऑल द कंडीशंस व्हिच हैव सिमिलर प्रेजेंटेशन. तो इसको हम ASD कहते हैं. तो प्लीज डोंट मार्क ऑटिज्म एज द आंसर, इट इज यूज फॉर ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स. कैसे याद करोगे? ऑटिज्म कैसे याद करवाया था मैंने? कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. सो अगर बच्चा कट ऑफ हो जाएगा दुनिया से तो क्या करेगा? अपने आप से बात करेगा. सो चैट माई सेल्फ, चैट विद माई सेल्फ. ठीक है, एम चैट. एम चैट स्कोर क्या होता है? चैट विथ मी. सो माई सेल्फ चैट इज नोन एज एम चैट. वो निमोनिक मैंने याद करने के लिए बताया, वो उसका फुल फॉर्म नहीं है. सो प्लीज रिमेम्बर ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर में एम चैट स्कोर यूज होता है. इट इज जस्ट अ स्क्रीनिंग टूल टू क्विकली डायग्नोज ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स. ठीक है, 15 मंथ से 30 मंथ्स ऑफ एज तक यूज करते हैं. 15 से 30 मंथ्स ऑफ एज तक यूज कर सकते हैं. इसको अप्लाई करने के बाद यू वुड बी एबल टू नो whether it is a moderate risk, minimal risk or a high risk. ठीक है, okay. So any doubts about autism spectrum disorder that you have, please put in the chat box anything that you want to ask, or I will quickly start with the next mental illness, that is attention deficit hyperactivity disorder or ADHD, जो बहुत लोगों को एग्जाम से पहले भी हो जाता है. कोई भी चीज जो आपको समझ नहीं आई हो, एनी क्वेश्चन दैट इज देयर, एनी कंसेप्ट दैट यू हैड कम अक्रॉस विच इज नॉट क्लियर. Okay, so I think I've explained it very nicely and everybody is clear with autism spectrum disorder. So now we'll study the second mental illness, which is very common in pediatrics. In fact, the most common neurobehavioral disorder that I would call. Okay, I'm sorry for my writing, it's very bad. I try a lot to write very clearly, but it is the most common neurobehavioral disorder in pediatrics. So I can explain you as much as I can, tell you all the tricks, but my writing is very bad. Okay, so most common neurobehavioral disorder of childhood. Okay, ADHD. क्लियर है? ठीक है, फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. मोस्ट कॉमन क्यों है? क्योंकि नॉर्मल लोग भी ऐसे बिहेव करना शुरू कर देते हैं, इसलिए मोस्ट कॉमन माना जाता है. ठीक है, सो मोस्ट कॉमन इसलिए है क्योंकि इट्स अ वेरी कॉमन बिहेवियर दैट अकर्स इन पीडियाट्रिक एज ग्रुप, एंड इवन वी ऑल्सो ट्राई टू बिहेव लाइक दिस बिफोर द एग्जाम्स. ठीक है, ऐसे याद कर लो, इसलिए मोस्ट कॉमन है. मोस्ट कॉमनली क्या क्या होता है, कैसे पता चलेगा किसी बच्चे में ADHD हो गया? सो इट इज अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर. नाम में ही आंसर छुपा है. अटेंशन डेफिसिट कहने का मतलब जो अटेंशन स्पैन है बच्चे का वो बहुत ही कम है.
अगर अटेंशन स्पैन कम होगा तो क्या होगा, किसी काम को वो कंप्लीट नहीं कर पाएगा, ठीक है. इफ इज नॉट गोइंग टू बी एबल टू कंप्लीट अ पर्टिकुलर टास्क, देन व्हाट विल हैपन, ही विल कीप स्विचिंग ओवर फ्रॉम वन एक्शन टू अनदर. हाइपर एक्टिव, जैसा मैंने ऑटिज्म में भी पढ़ाया, हाइपर एक्टिव, हाइपर एक्टिव कहने का मतलब ही इज ट्राइंग टू डू अ लॉट ऑफ थिंग्स इन वन पर्टिकुलर टाइम, जैसे स्विचिंग ओवर फ्रॉम वन पर्टिकुलर आइडिया टू अनदर, हाइपर एक्टिव होना. एंड हाइपर एक्टिव डेफिसिट डिसऑर्डर, सो इट इज अ काइंड ऑफ डिसऑर्डर विच अकर्स बिकॉज द ब्रेन इज अफेक्टेड. डोंट थिंक इट्स अ नॉर्मल बिहेवियर एंड इट विल गोइंग टू बिकम नॉर्मल द नेक्स्ट डे वंस यू काउंसिल द बेबी. इट इज अ न्यूरो बिहेवियरल डिसऑर्डर. न्यूरो वर्ड क्यों एड कर रहे हैं, बिहेवियरल डिसऑर्डर भी तो कह सकते थे. न्यूरो इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि सीएनएस इज अफेक्टेड. ऐसा नहीं है कि बच्चा जानबूझ के कर रहा है, ठीक है, बच्चे को वैसा करना पड़ रहा है बिकॉज द सीएनएस इज अफेक्टेड फॉर दैट पर्टिकुलर चाइल्ड. सो कॉमनली क्या क्या एग्जाम्पल्स मिलेंगे आपको, देर इज गोइंग टू बी अकेडमिक अंडर अचीवमेंट. ऑब्वियसली इफ द पर्सन इज नॉट एबल टू हैव अटेंशन स्पैन, इफ द पर्सन इज नॉट एबल टू फोकस ऑन एनीथिंग, तो क्या होगा, उसका अकेडमिक परफॉर्मेंस खराब हो जाएगा. अगर आपको होमवर्क करने को बैठाया गया है 15 मिनट के लिए और आप फोकस ही नहीं कर पा रहे हो, आप होमवर्क कंप्लीट नहीं करोगे. वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड. सो अटेंशन डेफिसिट इज देयर. प्रॉब्लम विद इंटरपर्सनल रिलेशनशिप. नाउ प्लीज सी द वर्ड्स हाउ दे आर गोइंग टू फ्रेम क्वेश्चंस फॉर यू. इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में प्रॉब्लम होती है, देयर इज नॉट अ प्रॉब्लम विद द सोशल रिलेशनशिप्स. कहने का मतलब पूरे सोसाइटी से इन बच्चे को दिक्कत नहीं होती, ये बच्चे जिन लोगों को परेशान करते हैं उनसे दिक्कत होती है. क्यों? क्योंकि इनके अंदर होती है हाइपर एक्टिविटी. हाइपर एक्टिविटी कहने का मतलब सारा कुछ उलट पुलट कर देना, ठीक है. सो अगर अपने फैमिली मेंबर्स को परेशान कर रहे हैं, सब कुछ उलट पुलट कर रहे हैं, सो उनके साथ की रिलेशन खराब हो जाएगी. इन पीयर्स ऑब्वियसली द पेरेंट्स विल गेट इरिटेटेड. पीयर्स मतलब फ्रेंड्स के बीच में, इफ एवरीबॉडी इज प्लेइंग कोऑपरेटिवली एंड ही इज नॉट रेडी टू वेट फॉर हिज टर्न, आप कोई गेम खेल रहे हो, उसने बीच में गेम पूरा उड़ा दिया, गेम खराब कर दिया, सो दैट इज हाइपर एक्टिविटी. इम्पल्सिविटी होता है इनके अंदर, दे कैन नॉट वेट फॉर द वर्क टू गेट फिनिश्ड, ठीक है. सो दैट इज गोइंग टू स्पॉइल द रिलेशनशिप विद द पीयर्स ऑल्सो. ऑब्वियसली ऐसे लोगों के साथ कोई दोस्त ज्यादा टाइम रहना नहीं चाहता. सो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप इज अफेक्टेड, नॉट सोशल रिलेशनशिप. सोशल रिलेशनशिप कहाँ पे हो रहा था, सोशल रिलेशनशिप खराब हो रहा था एएसडी में, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर में, क्योंकि ये तो कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड हो गए थे. बट एडीएचडी के बच्चे ऐसे होते हैं जो हर जगह जाते हैं और सबको परेशान करते हैं. सो दैट इज हाउ यू कैन इजिली कोरिलेट. लो सेल्फ एस्टीम. लो सेल्फ एस्टीम क्यों होगा, अब उन बच्चों को ये तो नहीं पता कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, इट्स बिकॉज देयर सीएनएस इज अफेक्टेड. सो अगर वो ऐसे बिहेव करेंगे और सब उनसे गुस्सा हो जाएंगे, दे विल फील लो. सो लो सेल्फ एस्टीम इज गोइंग टू अकर, देयर ग्रेड्स आर अगेन गोइंग टू फॉल ड्रास्टिकली इन स्कूल. Disturbing students and parents, yes, that is the thing that people do. Occupational problem, it's not introvert again. Introvert is normal thing, it's just a behavioral pattern which anybody can acquire. And it is not a CNS disorder. Here we are teaching the psychiatry mental illnesses which is actually related to CNS, ठीक है. So introvert को भूल जाओ आप लोग, introvert तो कोई भी हो सकता है जो थोड़े दिनों बाद extrovert बन जाएगा. And there is going to be occupational problems. अगर आपका attention ही नहीं है, आप किसी काम को complete करने तक wait ही नहीं कर सकते, तो ऑक्यूपेशनल प्रॉब्लम्स तो होंगे. अगर बॉस ने कुछ काम दिया और आप कंप्लीट ही नहीं करोगे तो जॉब से तो निकाले जाओगे, ठीक है. सो दैट इज व्हाट इज गोइंग टू हैपन. अकेडमिक अंडर अचीवमेंट, दैट मींस द पर्सन इज नॉट एबल टू हैव गुड अटेंशन, सो ग्रेड्स विल फॉल. इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स विल गेट अफेक्टेड. जिन लोगों को हाइपर एक्टिविटी और इम्पल्सिविटी की प्रॉब्लम होती है, उनको परेशान करते रहते हैं सारा टाइम, सो उन पर्टिकुलर लोगों से इनके रिलेशन खराब होते हैं. बिकॉज ऑफ डूइंग दैट दे विल ऑल्सो फील लो, सो लो सेल्फ एस्टीम इज गोइंग टू बी देयर. And they will not be able to finish any work in time or properly, so occupational problems will occur. Most important thing kya hai, ye kinko affect karta hai? Very important MCQ, school age children. ठीक है, क्लासिकल प्रेजेंटेशन कब पता चलती है, स्कूल एज चिल्ड्रन में. और स्कूल जाने के टाइम पे बच्चे होते भी ऐसे उलट पुलट करने वाले, पूरे घर में सब कुछ होता, सब सारे कुछ घर में पूरे उथल पुथल मचाने वाले. सो स्कूल एज चिल्ड्रन आर द क्लासिकल एज प्रेजेंटेशन वेयर अ चाइल्ड इज गोइंग टू प्रेजेंट विद एडीएचडी. ठीक है, सो एटियोलॉजी में क्या होती है, बच्चे जानबूझ के तो कर नहीं रहे हैं ऐसा, तो सीएनएस इज अफेक्टेड एंड अगेन द एनवायरनमेंट इज अफेक्टेड. तो मैंने क्या बताया था, ये सारी न्यूरो बिहेवियरल या न्यूरो डेवलपमेंटल हम क्यों कह रहे हैं, इसमें दो पार्ट है, न्यूरो एंड डेवलपमेंट. ठीक है, सो दोनों चीज अफेक्ट होती है बच्चे की. न्यूरो कहने का मतलब सीएनएस में कुछ प्रॉब्लम है, डेवलपमेंट कहने का मतलब कि उसके डेवलपमेंटल पार्ट में कुछ प्रॉब्लम है, द टाइम व्हेन द चाइल्ड वाज ग्रोइंग. तो जीन्स में क्या अफेक्ट होता है, एडीएचडी में डोपामीन. प्लीज रिमेम्बर, डोपामीन इज द क्लासिकल न्यूरोट्रांसमीटर अफेक्टेड इन दिस थिंग एडीएचडी. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग इज साइज ऑफ द ब्रेन इज डिक्रीज्ड.
ठीक है, ये मत सोचना कि ये बच्चे बहुत हाइपर एक्टिव है तो ये बहुत इंटेलिजेंट और बहुत स्मार्ट होते हैं। जो उनका ब्रेन वॉल्यूम होता है, अगर बाय पोस्टमार्टम बायोप्सी कभी भी एडीएचडी पेशेंट की जाती है, उनका ब्रेन साइज जो होता है वो रिड्यूस्ड होता है। ठीक है, सो वेरी सिंपली यू कैन जस्ट कोरिलेट फॉर योर एग्जाम। हम क्या पढ़ रहे हैं, एडीएचडी, दो डी दिख रहे हैं आपको। पहला डी क्या है, डोपामीन, डोपामीन के वजह से एडीएचडी होता है। दूसरा डी क्या है, डिक्रीज इन दी ब्रेन वॉल्यूम। ठीक है, वेरी सिंपल टू रिमेम्बर, एडीएचडी में देयर आर टू डीज, वन डी इज फॉर डोपामीन जिसके वजह से एडीएचडी हो रहा है, और डोपामीन के प्रॉब्लम की वजह से क्या होगा, द ब्रेन वॉल्यूम इज गोइंग टू डिक्रीज, और कहाँ कहाँ डिक्रीज होता है दैट आई विल मेक यू लर्न, एंड दैट इज व्हाई दीज पेशेंट्स रिएक्ट इन दिस पर्टिकुलर वे। एनवायरमेंट में क्या प्रॉब्लम हो सकती है, अगर बच्चे को कोई भी स्ट्रेस, पेरिनेटल स्ट्रेस हो गया, कोई स्मोकिंग एक्सपोजर है, कोई ब्रेन इंजरी है, द बेबी डिड नॉट हैव एन अप्रोप्रिएट एनवायरमेंट टू ग्रो प्रॉपरली, सो ऑल्सो द डेवलपमेंट ऑफ द ब्रेन इज गोइंग टू गेट अफेक्टेड एंड द पर्सन कैन हैव एडीएचडी। ठीक है, सो पैथोजेनेसिस में क्या होता है, देर आर थ्री इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ द ब्रेन। ब्रेन एनाटॉमी तो आपने अच्छे से पढ़ ली होगी अभी तक, यू गाइज मस्ट बी नोइंग बेटर अबाउट द ब्रेन एनाटॉमी देन मी, आई डोंट रिमेम्बर इट वेरी नाइसली। सो ब्रेन एनाटॉमी के अकॉर्डिंग द प्री फ्रंटल पार्ट, ठीक है, एंटीरियर सिंगुलेट कॉर्टेक्स एंड द कॉर्डेट लोब्स, दीज आर द एरियाज विच गेट अफेक्टेड इन एडीएचडी। अगर आपको एनाटॉमी अच्छे से पता है तो आपको ये पता होगा कि इन इन एरिया से हमारा अटेंशन स्पैन, हमारी मेमोरी एंड रिस्पॉन्स टू द एनवायरमेंट, ये तीन फंक्शंस इन ब्रेन एरिया से कंट्रोल होते हैं। सो वंस दीज एरियाज आर अफेक्टेड, व्हाट इज गोइंग टू हैपन, द पर्सन विल नॉट हैव एन अप्रोप्रिएट अटेंशन स्पैन, द पर्सन विल नॉट हैव अ गुड वर्किंग मेमोरी एंड द रिस्पॉन्स इज गोइंग टू बी इन अप्रोप्रिएट। ठीक है, क्लियर है सबको। एडीएचडी में मैंने क्या बताया था, पहला डी क्या है, डोपामीन के लिए, और दूसरा डी क्या है, डिक्रीज इन द ब्रेन वॉल्यूम के लिए। ठीक है, सो प्लीज रिमेम्बर, वेरी सिंपल, द ब्रेन वॉल्यूम इज डिक्रीज। डोंट थिंक दैट हाइपर एक्टिव बच्चे हो तो उनका ब्रेन बहुत अच्छा होगा, बहुत स्ट्रॉन्ग काम करेगा और बहुत बड़ा होगा। देयर इज डिक्रीज इन द ब्रेन वॉल्यूम। कहाँ कहाँ पे अफेक्ट होता है, प्री फ्रंटल पे, सिंगुलेट कॉर्टेक्स पे एंड कॉर्डेट लोब्स पे। दैट इज वाई द मेमोरी, द रिस्पॉन्स टू द स्टिमुलाई and the attention span is affected. ठीक है, so dopaminergic and noradrenergic tone are the two important central inhibition tones that occur in our brain. So dopamine is associated with what, approach and pleasure seeking behavior, and norepinephrine is related to emotion and behavior. So both of them are going to get affected. अब आपने सस्पेक्ट तो कर लिया कि हाँ ये बच्चा बहुत उथल पुथल मचा रहा है, इसको एडीएचडी हो सकता है। अब डायग्नोस कैसे करोगे, अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग, DSM-4 हैज गॉन, नाउ एवरीथिंग इज डायग्नोस्ड एज पर द DSM-5 क्राइटेरिया। सो क्या क्या होते हैं DSM-5 क्राइटेरिया फॉर एडीएचडी, नाउ प्लीज सी, फर्स्ट थिंग दैट आई टोल्ड यू इज इन अटेंशन। ठीक है, क्वेश्चंस में, एग्जाम्स में स्टेटमेंट्स कैसे फ्रेम हो सकते हैं, दे कैन गिव यू एनी एग्जाम्पल ऑफ दिस पर्टिकुलर सिनारियो। सो इन अटेंशन का बेसिकली मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ऑब्वियसली इन अटेंशन, मतलब अटेंशन नहीं दे पा रहा है। सो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, द पर्सन फेल्स टू गिव अटेंशन एंड मेक्स केयरलेस मिस्टेक्स इन स्कूल एंड अदर एक्टिविटीज। ठीक है, अगर आप उसको कोई होमवर्क दोगे, he is not going to be able to complete it. क्यों? क्योंकि वो अटेंशन स्पैन नहीं दे पा रहा, जानबूझ के नहीं दे रहा, उसके सीएनएस में प्रॉब्लम है, जो मैंने अभी आपको बताई, बिकॉज ऑफ डोपामीन एंड इफेक्ट ऑन दीज थ्री एरियाज ऑफ द ब्रेन, दैट इज प्री फ्रंटल, पेरिसिंगुलेट, सॉरी प्री कॉर्टेक्स एंड द, आई ऑल्सो फॉरगॉट, द प्री कॉर्टेक्स एंड द कॉर्डेट लोब्स। ठीक है, सो प्लीज रिमेंबर ब्रेन एनाटॉमी नाइसली, प्री फ्रंटल, सिंगुलेट कॉर्टेक्स एंड कॉर्डेट लोब्स, इनके इफेक्ट होने के वजह से व्हाट इज गोइंग टू हैपन, द पर्सन इज नॉट एबल टू गिव अप्रोप्रिएट अटेंशन टू द वर्क। सो कोई भी काम दोगे वो कंप्लीट नहीं कर पाएगा, दे ऑलवेज हैव डिफिकल्टी इन सस्टेनिंग अ पर्टिकुलर टास्क और एक्टिविटी। अगर आपने कोई गेम स्टार्ट कर दिया, फिर क्या होगा इनके साथ, इफ यू स्टार्ट अ पर्टिकुलर गेम, दे विल नॉट बी एबल टू सस्टेन और वेट फॉर दैट टर्न। ठीक है, वो बीच में गेम खत्म कर देंगे, सब कुछ उलट पुलट कर देंगे गेम में। सो देयर इज डिफिकल्टी इन सस्टेनिंग अटेंशन इन एनी टास्क, दे कैन नॉट सिट विद अ पर्टिकुलर वर्क फॉर 10 मिनट्स 15 मिनट्स। ठीक है, उसको कहते हैं इन अटेंशन। Does not follow through an instruction and fails to finish schoolwork or duties in the workplace. ठीक है, सिमिलर मतलब है इसका भी,
कोई भी इंस्ट्रक्शन आप उनको दोगे, मान लो आपने उनको 6 ग्रीन कलर के ब्लॉक्स दे दिए, यू गिवन देम 6 ग्रीन कलर ब्लॉक्स एंड यू टेल देम टू मेक अ ब्रिज आउट ऑफ इट एंड नेवर मिक्स एनी ब्लू एंड रेड कलर्ड ब्लॉक. सो व्हाट विल दे डू? दे विल अंडरस्टैंड व्हाट यू हैव टोल्ड हिम, बट व्हेन ही स्टार्ट्स टू डू अ पर्टिकुलर जॉब ही कैन नॉट फॉलो द इंस्ट्रक्शन. मे बी आफ्टर एवरी 3 और 4 ब्लॉक्स व्हाट ही इज गोइंग टू डू, ही इज गोइंग टू पुट अ रेड ब्लॉक इन बिटवीन. सो ही विल नॉट बी एबल टू फॉलो द इंस्ट्रक्शन एंड ही कैन नॉट फिनिश दैट सिंपल जॉब ऑफ पुटिंग ग्रीन ब्लॉक्स इन वन पर्टिकुलर लाइन विदाउट मिक्सिंग इट विद अदर कलर्स. ठीक है, इट्स नॉट टू डू विद स्टडी ऑल्सो. सी वॉट इज द लाइन दैट इज गोइंग टू टेल, वेरी फनी क्वेश्चन दैट यू हैव आस्ट. स्टडिंग अटेंशन स्पैन को एडीएचडी नहीं कहते, स्पैन नहीं होना उसको एडीएचडी कहते हैं. ठीक है, द पर्सन इज नॉट एबल टू फॉलो इंस्ट्रक्शन एंड फेल्स टू फिनिश द स्कूल वर्क और ड्यूटीज इन वर्क प्लेस. ठीक है, अगर आप उनको किसी चीज से खेलने को भी बोलोगे, जैसे वैसे मैंने ब्लॉक्स का एग्जाम्पल दिया, देन ऑल्सो ही इज नॉट गोइंग टू एबल टू कम्प्लीट इट. बट इफ आई टेल यू नॉट टू स्टडी, क्लोज योर बुक्स एंड गो एंड प्ले विद द ब्लॉक्स एंड पुट 6 ग्रीन ब्लॉक्स टूगेदर, यू कैन डू दैट इमिडिएटली. सो यू डोंट हैव एडीएचडी, डोंट वरी फॉर दैट. ठीक है, सो इन अटेंशन का मतलब ये हो गया. सो देयर इज डिफिकल्टी इन ऑर्गेनाइजिंग द टास्क्स एंड एक्टिविटीज, अवॉइड्स डिसलाइक्स और डज नॉट वॉन्ट टू डू थिंग्स दैट टेक अ लॉट ऑफ मेंटल एफर्ट फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम. ठीक है, जिस भी चीज में अटेंशन की जरूरत होती है वो काम वो नहीं करना चाहते. ऑब्वियसली वो पढ़ना नहीं चाहते हैं, बिकॉज पढ़ने के लिए बहुत लंबा स्टडी स्पैन और अटेंशन स्पैन की जरूरत होती है. दिस इज वाई देयर ग्रेड्स इन द स्कूल इज गोइंग टू गो वेरी वेरी डाउन, एंड स्कूल से खुद ही फोन आ जाता है कि आपके बच्चे में कुछ तो प्रॉब्लम है. डज नॉट सीम टू लिसन व्हेन स्पोकन टू डायरेक्टली, दे डू नॉट हैव द पेशेंस टू लिसन. अगर आपको भी एडीएचडी होता तो आप ये लेक्चर इतने देर तक नहीं सुन रहे होते. ठीक है, सो दे डू नॉट हैव दैट अटेंशन स्पैन टू फोकस ऑन एनी थिंग और टू लिसन पेशेंटली. Loses things necessary for tasks or activity because they are very hyperactive. They can easily misplace things and lose things very very nicely. They are easily distracted by external stimuli. So attention span ही नहीं है, so क्या होगा, they will get distracted again and again. That is why they cannot finish a particular job. अगर आपने उनको 6 blocks इकट्ठे रखने को बोला है, they can get distracted in between. Some flight of ideas can occur in their mind कि मुझे वो भी करना था, ये भी करना था, ऐसे करना है, वैसे करना है. So that attention is never there in their mind and forgetful in daily activities. So if any daily activity is there, what is going to happen? He will keep forgetting it. अगर उसकी मदर ने उसको बोला है कपड़े उठा के मशीन में रख देना, he will forget that. So forgetfulness of daily activities, everything is why? Because there is in attention. Attention ही नहीं है दिमाग में कि हाँ मुझे कोई बात सुननी है, समझनी है, and I have to respond to it. So neither is going to listen to anything, neither is going to react nicely to anything, and neither is he going to finish a particular task. So मैंने AST के लिए आपको क्या keyword बताया था? Cut off from the world. ठीक है, ऑटिज्म के लिए क्या बताया था? कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड. डिड यू अंडरस्टैंड? एवरी क्लिनिकल फीचर, एवरी स्टेटमेंट वॉज रिलेटेड टू दिस कीवर्ड, सो यू कैन इजिली कोरिलेट. एडीएचडी के लिए व्हाट आई विल टेल, कि मुझे किसी की नहीं सुननी, बस अपनी करनी है. ठीक है, सो मुझे किसी की नहीं सुननी, बस अपनी करनी है. दैट इज हाउ यू कैन कोरिलेट एन एडीएचडी चाइल्ड. व्हेन यू फिनिश ऑफ दिस टॉपिक देन आई विल टेल यू हाउ टू कोरिलेट. आप अभी भी इमेजिन कर सकते हो, किसी की नहीं सुननी, अपनी करनी है, कोई भी काम दो वो करेगा नहीं. ठीक है, डिफिकल्टी इन सस्टेनिंग अटेंशन इन टास्क एंड प्ले एक्टिविटी, सो ही कैन नॉट सिट एंड प्ले विथ यू गाइस फॉर 1 long hour. डज नॉट फॉलो एनी इंस्ट्रक्शन, किसी की नहीं सुननी मुझे, जो मुझे मन में मैं वही करूंगा. ठीक है, सो दैट इज हाउ दे आर गोइंग टू बिहेव. डिफिकल्टी इन ऑर्गेनाइजिंग टास्क एंड एक्टिविटी, ठीक है, दे कैन नॉट ऑर्गेनाइज एनी एक्टिविटी प्रॉपरली. डज नॉट वॉन्ट टू डू थिंग्स जिसमें मेंटल एफर्ट लगता है, जैसे अगर मदर ने बोल दिया बैठ के आधे घंटे अपना होमवर्क फिनिश करो, उसे नहीं सुननी मदर कि वो अपनी करेगा. He will do homework for 5 minutes, go and play for 5 minutes, shout for 5 minutes, sleep for 5 minutes. So that is how the child is going to behave. Does not seem to listen to anything that is spoken to him directly. अगर उसे अपनी ही करनी है तो वो सुनेगा क्यों किसी की? So he is not going to listen to anything. He loses things very very easily. उन्हें किसी की नहीं सुननी. अगर मदर ने कितने बार भी बोला कि हाँ सामान उठा के वहां से वहां रख दूँ, he will not listen to it. उसे अपने मन की ही करनी है. ठीक है, and getting distracted by external stimuli. अगर attention ही नहीं है तो क्या होगा? External stimulus, he will get distracted again and again. ठीक है, so ये keyword याद रखना. कोई भी example आपके exam में दिया होगा, कोई भी statement दिया होगा, if it is fitting in this keyword, then it is going to be right for ADHD. दूसरा DSM-5 criteria क्या कहता है? Hyperactivity. ठीक है, hyperactivity का क्या मतलब है? जैसा नाम है वैसे ही example है.
इज वेरी वेरी हाइपर एक्टिव, मतलब एक्टिविटी करते रहना है उसे, ही कैन नॉट सिट क्वाइट एट ऑल, ठीक है, उसे किसी की नहीं सुननी, बस अपनी करनी है. सो वो क्या करेगा, एनी काइंड ऑफ एक्टिविटी. सपोज आप 10 लोग, अगर ये ऑनलाइन क्लास नहीं होता, एक ऑफलाइन क्लास होता है, एंड आई वुड बी टीचिंग इन फ्रंट ऑफ यू ऑन दी बोर्ड, एंड देर आर 10 स्टूडेंट सिटिंग एंड लिसनिंग. इफ वन ऑफ यू हैड ADHD, ऑल ऑफ यू डेफिनेटली, नोबडी हैज ADHD, सपोजली एक ADHD का बच्चा आपके बीच में बैठा है, वॉट विल यू डू, ही कैन नॉट लिसन टू माई लेक्चर फॉर 1 आवर, इन बिटवीन इज गोइंग टू की फिजिटिंग इज हैंड, बैंगिंग ऑन द टेबल, बैंगिंग ऑन द चेयर, स्विंगिंग ऑन द चेयर. सो एनी एक्टिविटी इज टू बी डन, ठीक है, रोमिंग अराउंड, एग्जैक्टली, बाहर जाना, अंदर आना, एनी काइंड ऑफ एक्टिविटी ही इज गोइंग टू डू. सो हाइपर एक्टिविटी इज ऑलवेज देयर, ही कैन नॉट सिट पेशेंटली एंड लिसन कामली, जो अभी आप लोग सब आराम से कर रहे हो. सो ऑफन लीव्स द क्लासरूम when he is expected to be seated, often runs about here and there excessively, which is inappropriate, often has difficulty playing or engaging in leisure activity quietly. Agar aapko 15 minutes ka break bhi mil raha hai class ke beech mein, what we all do, we all go and just relax by the side of the class, so we have tea and some snacks, so wo leisure activity is not going to be interested, he will have difficulty in sitting quietly or talking calmly with anybody, so he will engage himself in different activities. इज ऑफ एन ऑन द गो मोड, ऑन द गो मोड जो आपके एग्जाम के लिए बहुत डेट्रीमेंटल है. सो ADHD इज समथिंग दैट वी ऑल्सो डेवलप बिफोर आर एग्जाम डेज, कि आपको बहुत हाइपर एक्टिव और इम्पल्स हो जाते हैं. ऑन द गो मोड कभी भी नहीं रखना है, किसी भी चीज को शांति से सुनना है, समझना है, देन रिएक्ट करना है, ठीक है. सो हम में से किसी को ADHD नहीं होना चाहिए टू सक्सीड इन योर एग्जाम. सो दीज किड्स दे डू वॉट, दे आर ऑलवेज ऑन द गो मोड. अगर आपने कोई भी क्वेश्चन दिया उनको, सारे ऑप्शन पढ़ने से पहले ही आंसर मार्क कर देंगे, ऑल ऑफ द अबव, नन ऑफ द अबव, ऑल एक्सेप्ट तो पढ़ाई नहीं, बस बाकी पढ़ लिया, फटाफट आंसर मार्क कर दिया, रेस स्टार्ट हुआ नहीं है, एंड ही स्टार्ट रनिंग. सो दैट इज ऑन द गो मोड, ठीक है. ऑलवेज टॉक्स एक्सेसिवली, हाइपर एक्टिव है, कुछ ना कुछ तो करते रहना है उसको, सबको परेशान करना है, तो ही इज गोइंग टू टॉक एक्सेसिवली, ठीक है. हाइपर एक्टिविटी का मतलब क्लियर है सबको, कोई भी एग्जाम्पल आपको दे सकते हैं, एनी काइंड ऑफ सिचुएशन दे कैन क्रिएट इन द एग्जाम MCQ, सो यू शुड नो कि हाइपर एक्टिविटी का मतलब क्या होता है, ठीक है. तीसरा DSM-5 क्राइटेरिया क्या कहता है, इम्पल्सिविटी. सो वॉट इज इम्पल्सिविटी, द पर्सन इज वेरी वेरी इम्पल्सिव. इम्पल्सिव कहने का मतलब सोचना ही नहीं है, तुरंत से रिएक्ट करना है, ठीक है. दे कैन नॉट वेट फॉर देयर ओन टर्न, दे वॉन्ट द रिजल्ट अप्रोप्रिएटली एंड एज इट इज इन फ्रंट ऑफ देम. सो इम्पल्सिवनेस बहुत ज्यादा होती है इनके अंदर, जैसे ऑफन ब्लर्ट्स आउट द आंसर बिफोर द क्वेश्चंस हैव बीन कंप्लीटेड. जैसे मैंने आपको एक MCQ बताया, और सेम थिंग इज गोइंग टू हैपन, 5 to 7 आई हैव माई MCQ क्विज राउंड टूडे, ठीक है. सो 5 PM वी विल बी मीटिंग अप अगेन, ऑल ऑफ दोज हु आर इंटरेस्टेड टू अटेंड दिस MCQ क्विज राउंड, वी हैव अ मैराथन MCQ सेशन वेर यू कैन इजिली असेस वेदर यू हैव ADHD और नॉट बिफोर द एग्जाम. नॉट द रियल ADHD, गॉड फॉरबिड एनीबडी डज नॉट गेट दिस, बट द ADHD थिंग दैट यू गेट बिफोर एग्जाम, द टेम्परेरी ADHD, ठीक है, वो अप्लाई हो जाएगा आपके ऊपर. यू डोंट हैव टू रश इन टू आंसरिंग द क्वेश्चन, ठीक है. सो दैट इज समथिंग दैट हैपन्स, इम्पल्सिव होते हैं ये बहुत. ऑफन हैव डिफिकल्टी अवेटिंग फॉर दैट टर्न, अगर हम कोई गेम खेल रहे हो और 1 by 1 टर्न आ रहा है, दे कैन नॉट वेट फॉर दैट टर्न, दे हैव दैट इम्पल्सिवनेस, मुझे मेरा टर्न अभी दो. ऑफन इंटरप्ट्स एंड इंट्रूड्स ऑन अदर, अब अगर वो वेट ही नहीं कर पाएंगे अपने टर्न का, तो वो क्या करेंगे, दे आर गोइंग टू इंटरप्ट विद द अदर्स. सो दैट इज वॉट इज इम्पल्सिविटी, ठीक है. सो हमने क्या पढ़ा, 3 इंपॉर्टेंट चीजें जिसके अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल्स थे, तो ये सारे एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर इन सारे सिम्टम में से 6 सिम्टम्स आर प्रेजेंट फॉर 6 मंथ्स इन चिल्ड्रन दैट इज लेस देन 12 ईयर्स ऑफ एज, तो हम उसको क्या कहते हैं, ADHD, ठीक है, क्लियर है. ADHD में डी क्या था, डोपामीन के वजह से था. दूसरा डी क्या था, डिक्रीज इन द ब्रेन वॉल्यूम, ठीक है, क्लियर है. डोपामीन एंड डिक्रीज इन द ब्रेन वॉल्यूम वर 2 Ds टू रिमेम्बर फ्रॉम ADHD. डायग्नोज कैसे करोगे, 6 सिम्टम्स, 6 मंथ्स, लेस देन 12 ईयर्स, वेरी सिंपल. 6 और 6 को एड कर दो, क्या बन जाता है, 12, ठीक है. तो 6 सिम्टम 6 महीने के लिए लेस देन 12 ईयर्स ऑफ एज में अगर है, तो डायग्नोसिस क्या है, ADHD, क्लियर है. दूसरा इंपॉर्टेंट MCQ जो आपके एग्जाम में आ सकता है, द सेटिंग हैज टू बी 2 different settings. प्लीज रिमेम्बर, ऐसे बच्चे काफी बार, कुछ बच्चे घर में जानबूझ के परेशान करने के लिए ADHD का एक्टिंग करते हैं, ठीक है. बट टू डायग्नोज ADHD व्हाट यू नीड टू डू, ऑब्जर्व दीज चिल्ड्रन इन अनदर वर्क प्लेस ऑल्सो. अगर ये सेम बिहेवियर उनका स्कूल में भी है, या किसी फ्रेंड के घर में भी है, या अपने ऑफिस में या वर्क प्लेस में, देन ओनली यू कैन डायग्नोज देम एज ADHD.
So the diagnosis is made six symptom for 6 months in less than 12 years of age in two different settings. ये बहुत important question है. अगर ये एक एमसीक्यू के एक आंसर में ऑप्शन ए में 6, 6 और 12 लिखा हुआ है, उसे मार्क मत कर देना. हो सकता है ऑप्शन सी में ये दिया हो इन टू डिफरेंट सेटिंग्स. पूरा क्वेश्चन पढ़ना है फिर आंसर बताना है. डोंट एवर जंप अप फॉर द ऑप्शंस दैट आर गिवन. ठीक है, टू इंपॉर्टेंट, टू डिफरेंट सेटिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यू हैव टू ऑब्जर्व द चाइल्ड इन ईदर द स्कूल, इन द होम, एट अ फ्रेंड्स प्लेस, इन ग्राउंड प्ले, वेर ही गोज टू प्ले. सो अगर ऐसे सिम्टम्स हर जगह प्रेजेंट है तो हम उसको एडीएचडी कह सकते हैं. ठीक है, अब ट्रीटमेंट कैसे करोगे, डायग्नोसिस बना लिया. नाउ ट्रीटमेंट ऑफ एडीएचडी, इट इज अ गुड प्रोग्नोस्टिक डिसऑर्डर. एनी डाउट्स दैट यू हैव इन द क्लिनिकल फीचर और एनीथिंग अबाउट एडीएचडी दैट यू वांट टू आस्क, आई विल वेट फॉर 1 मिनट. इफ देयर इज एनीथिंग व्हिच इज नॉट क्लियर, प्लीज आस्क अबाउट एडीएचडी. आई हैव ट्राइड टू मेक इट वेरी वेरी क्रिस्प अप टू पॉइंट फॉर योर एग्जाम. अगर अभी भी कुछ डाउट है तो प्लीज पुट इट राइट अवे. Anything you did not understand, if you have understood everything, it's very, very nice. I'll start with the treatment part of ADHD. Sab kuch samajh aa gaya ADHD ke baare mein, all crystal clear. Hello for those who are joining now. We are doing attention deficit hyperactivity disorder and we have already studied ASD. Okay, so anything that you have to ask from this topic? चलो ठीक है, let's start with the treatment. So treatment में क्या है, क्योंकि अच्छा prognosis का disorder है, that means you can treat ADHD. So treat करने के लिए medicines की जरूरत होती है, common sense. So treatment does have a medication that is available for ADHD. Apart from that, you have to do a mental counseling for the child. So you need to do psychotherapy. Behavior therapy तो सबसे important है, क्योंकि इससे the behavior of the child is going to get improved. And the fourth thing is educational therapy. ठीक है, so educational therapy is very very important. So you need to do this as well. ठीक है, सो ट्रीटमेंट में हमारे पास दो तरीके के ड्रग्स होते हैं. एक होते हैं स्टिमुलेंट्स, एक होते हैं नॉन स्टिमुलेंट्स. ठीक है, स्टिमुलेंट्स एंड नॉन स्टिमुलेंट्स, बोथ ऑफ देम एक्ट ऑन द सीएनएस, स्पेशली द डोपामीन एंड नॉर एपिनेफ्रीन. ठीक है, इन दो मीडिएटर्स पे एक्ट करते हैं एंड थ्रू द एक्शन ऑन दीज न्यूरोट्रांसमीटर्स, व्हाट आर दे गोइंग टू डू, मिथाइल फेनिडेट, समबडी हैज ऑलरेडी आंसर्ड, आई एम थैंकफुल दैट यू ऑलरेडी नो ऑल ऑफ दैट. ठीक है, डोपामीन एंड नॉर एपिनेफ्रीन आर द टू इंपॉर्टेंट ड्रग्स दैट आर यूज्ड फॉर ट्रीटमेंट फॉर द न्यूरोट्रांसमीटर पर्पस, जिसके ऊपर ये ड्रग्स एक्ट करते हैं. सो स्टिमुलेंट्स में क्या आते हैं, दो ड्रग्स आते हैं, मिथाइल फेनिडेट मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड अनदर वन इज एम्फेटामिन. सो एज द नेम सजेस्ट, इफ यू कैन कोरिलेट, दे आर बेसिकली स्टिमुलेंट्स, दे आर गोइंग टू स्टिमुलेट द न्यूरोट्रांसमीटर्स, बिकॉज ऑफ विच देयर फंक्शन विल गेट एनहांस्ड एंड द सीएनएस पार्ट ऑफ द पर्सन इज गोइंग टू गेट इम्प्रूव्ड. सो इट इज गोइंग टू बी मिथाइल फेनिडेट एंड एम्फेटामिन, विच आर टू इंपॉर्टेंट स्टिमुलेंट ड्रग्स दैट आर यूज टू ट्रीट एडीएचडी. नॉन स्टिमुलेंट्स में एक ही ड्रग आपको याद रखना है, विच इज एटो मॉक्सिटिन. ठीक है, नॉन स्टिमुलेंट में रिमेंबर एटोमॉक्सिटिन. क्लियर है ड्रग्स के नाम, प्लीज रिमेंबर दीज थ्री ड्रग्स विच आर वेरी इंपॉर्टेंटली यूज फॉर ट्रीटिंग एडीएचडी, मिथाइल फेनिडेट, एम्फिटामिन विच आर दी स्टिमुलेंट्स. ठीक है, एंड दूसरा होता है एटोमॉक्सिटिन विच इज अ नॉन स्टिमुलेंट. ओके, सो मिथाइल फेनिडेट में क्या है, मिथाइल फेनिडेट. ठीक है, इसका डोज क्या होता है, 5 mg. 5 mg BD is given. What I used to do, I just used to pick up ki methylphenidate mein F is coming and 5 mg BD is the dose. Theek hai, rounded off to 5 mg. So 5 mg BD iska dose hota hai. Please remember that is an important MCQ. हम क्या करते हैं, हम किसी बच्चे को जिसको एडीएचडी है उसको मिथाइल फेनिडेट का ट्रायल देना शुरू करते हैं. सो वंस यू स्टार्ट गिविंग द ट्रायल ऑफ मिथाइल फेनिडेट, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, दैट द बेबी शुड काम डाउन. काम डाउन मतलब उसकी हाइपर एक्टिविटी, इम्पल्सिविटी, ये सारी चीजें इंप्रूव होनी चाहिए. इफ यू सी दैट द चाइल्ड इज नॉट हैविंग एनी इंप्रूवमेंट इन द DSM-5 क्राइटेरियाज दैट वी हैड डिस्कस्ड, यू कैन इंक्रीज द डोज ऑफ मिथाइल फेनिडेट
बाई 5 mg पर डे एवरी एवरी वीक. ठीक है, आप वीकली इसको इंक्रीज कर सकते हैं एंड यू कैन कीप मॉनिटरिंग द रिस्पॉन्स ऑफ द चाइल्ड. ठीक है, इफ यू सी मॉनिटरिंग द रिस्पॉन्स ऑफ द चाइल्ड दैट द चाइल्ड इज इम्प्रूविंग, वॉट यू आर गोइंग टू डू, यू आर गोइंग टू कंटिन्यू विद दैट पर्टिकुलर डोज. बट वन थिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर इज द मैक्सिमम डोज. मैक्सिमम डोज जो होता है वो होता है 60 mg पर डे. ठीक है, सो 60 mg पर डे से क्या होता है, बेसिकली दैट इज द सीलिंग डोज दैट यू हैव टू गिव. अगर कोई बच्चा 15 kg का है, ठीक है, सो 15 mg पर kg के हिसाब से आप दोगे, सो 15 × 5 कितना हो गया, 75. इतना नहीं देना, यू हैव टू गिव ओनली 60 mg पर डे, दैट इज द सीलिंग डोज. एंड इस पे जितनी इंप्रूवमेंट हो रही है यू हैव टू कीप मॉनिटरिंग दिस पर्टिकुलर पेशेंट. सो इट इज नॉन स्पेसिफिक इन एक्शन. इसका काम क्या होता है, डोपामीन और नॉर एपिनेफ्रीन दोनों के लेवल्स को इट इज गोइंग टू इंक्रीज, बट प्राइमरली मिथाइल फेनिडेट एक्ट्स ऑन डोपामीन. ठीक है, कैन यू सी मिथाइल फेनिडेट में डी आ रहा है, डी से क्या होता है, डोपामीन. ठीक है, सो प्लीज रिमेंबर बाय दीज सिंपल ट्रिक्स, वन लाइनर्स फॉर योर नीट पीजी एग्जाम, यू हैव टू बी क्रिस्टल क्लियर अबाउट दीज ड्रग डोजेस, मैक्सिमम डोज कहाँ पे एक्ट करता है एंड ऑल ऑफ दैट. सो मिथाइल फेनिडेट में क्या याद रखना है, दिस इज अ स्टिमुलेंट ड्रग. मिथाइलफेनिडेट कहाँ एक्ट करता है, डोपामीन रिसेप्टर्स पे. डोज क्या है, 5 mg BD. यू हैव टू इंक्रीज द डोज बाय 5 to 10 mg BD एवरी वीक टिल द रिस्पॉन्स कम्स. बट प्लीज रिमेंबर मैक्सिमम डोज क्या होती है इसकी, 60 mg पर डे. ठीक है, इट इज गोइंग टू इंक्रीज द न्यूरो ट्रांसमीटर एक्शन इन द ब्रेन पार्ट दैट वर अफेक्टेड इन ADHD. ठीक है, कॉमन साइड इफेक्ट्स क्या हो गए, सारे साइड इफेक्ट्स तो आप याद नहीं रख सकते, और इतने सारे ड्रग्स पढ़ लोगे फार्मा में, मेडिसिन में और हर जगह, सो यू वुड नॉट रिमेंबर ऑल दी साइड इफेक्ट्स. ठीक है, सारे साइड इफेक्ट्स कैसे याद रखोगे, हम क्या पढ़ रहे हैं, स्टिमुलेंट्स. ठीक है, सो स्टिमुलेंट्स क्या होते हैं, बॉडी को स्टिमुलेट करते हैं. तो साइड इफेक्ट्स में क्या होगा, अगर ज्यादा स्टिमुलेट हो गया तो क्या हो जाएगा, बच्चे को स्लीप डिस्टर्बेंस, ही नॉट बी एबल टू स्लीप. ज्यादा स्टिमुलेट हो गया तो क्या होगा, कैलोरीज बर्न हो जाएंगे, वेट लॉस हो जाएगा. बहुत ज्यादा वेट लॉस हो गया तो क्या हो जाएगा, ग्रोथ रिटार्डेशन हो जाएगी. और वेट लॉस हो गया तो क्या हो गया, एनोरेक्सिया हो जाएगा. और भी स्टिमुलेट कर दिया बच्चे को तो उसका प्रेशर बढ़ जाएगा, सो ब्लड प्रेशर बढ़ गया. और फाइनली जब सब कुछ खराब हो गया तो बच्चे को एरिथमिया हो गई. ठीक है, सो दैट इज हाउ यू कैन रिमेंबर साइड इफेक्ट ऑफ स्टिमुलेंट्स क्या होती है. अगर बॉडी को बहुत स्टिमुलेट कर दोगे तो उससे क्या क्या हो सकता है, स्लीप डिस्टर्बेंस हो जाएगी, कैलोरीज बर्न होने की वजह से वेट लॉस हो जाएगा, वेट लॉस ज्यादा होगा तो ग्रोथ रिटार्डेशन हो जाएगी, बच्चे को एनोरेक्सिया हो जाएगा. ठीक है, बहुत ज्यादा स्टिमुलेट कर दोगे तो रेस्टलेस भी हो जाएगा बच्चा, उसके बाद उसकी ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगी, फाइनली बहुत इरिटेट होकर, बहुत स्टिमुलेट होकर वो अल्टीमेटली एरिथमिया में चला जाएगा. ठीक है, क्लियर है, दैट्स द सिंपल जोक दैट आई कैन मेक आउट ऑफ इट. इतने सारे साइड इफेक्ट्स तो याद नहीं रहते बट क्वेश्चन में तो कुछ भी आ सकता है. ठीक है, सो स्टिमुलेंट्स के साइड इफेक्ट्स, ये सारे कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, स्लीप डिस्टर्बेंस, वेट लॉस, रेस्टलेसनेस, ग्रोथ रिटार्डेशन, एनोरेक्सिया, इंक्रीज्ड ब्लड प्रेशर, एरिथमिया एंड टिक्स. ठीक है, ओके, इसके अलावा क्या है, एटोमॉक्सेटिन. एटोमॉक्सेटिन क्या है, दैट इज द नॉन स्टिमुलेंट ड्रग दैट वी यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ ADHD. ये क्या करता है, इट इज नॉन एपिनेफ्रीन रीअपटेक इनहिबिटर्स. तो जो नॉन एपिनेफ्रीन हमारे ब्रेन में रीअपटेक हो जाते हैं उसके इनहिबिशन में इट इज गोइंग टू हेल्प. सो वॉट इज गोइंग टू हैपन, द डोज ऑफ नॉन एपिनेफ्रीन विल इंक्रीज और इसका एक्शन हमारे ब्रेन पे हो जाएगा, जिसके वजह से CNS आउटकम इज गोइंग टू इम्प्रूव फॉर द पेशेंट. जैसे मिथाइल फेनिडेट में डी आ रहा था, डी से क्या था, डोपामीन, वो डोपामीन के एक्शन को बढ़ा रहा है जिसके वजह से द CNS आउटकम इज गोइंग टू इम्प्रूव. सिमिलरली नॉरएपिनेफ्रीन क्या हो रहा है, एटोमॉक्सेटिन क्या कर रहा है, नॉरएपिनेफ्रीन को रीअपटेक से इनहिबिट कर रहा है, बिकॉज ऑफ विच इट्स एक्शन इज गोइंग टू इंक्रीज एंड द आउटकम वुड इम्प्रूव. ठीक है, Initially it was not approved for use, but now it is an approved drug for ADHD. ठीक है, FDA has now been approved for the use of patients in ADHD. इसका डोज क्या है, वहां पे 5 mg पर kg था, एटोमॉक्सिटिन का डोज है 0.5 mg पर kg. ठीक है, वहां 5 mg था, यहाँ पे 0.5 mg है, एंड यू हैव टू गिव दिस डोज डेली बेसिस पे. ठीक है, एंड देन यू कैन ऑल्सो इंक्रीज द डोज स्लोली टू सी द रिस्पॉन्स ऑफ द पेशेंट. दैट इज ऑल दैट यू नीड टू नो अबाउट द ड्रग पार्ट. साइड इफेक्ट्स में क्या है, साइड इफेक्ट्स में वेरी इंपॉर्टेंट ओनली साइड इफेक्ट दैट यू हैव टू रिमेंबर विच हैज कम एज एन MCQ इज सुसाइडल आइडियाज. ठीक है, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट दैट यू हैव टू नो. द पेशेंट हु इज टेकिंग एटोमॉक्सेटिन
बाकी तो वो सारे स्लीप डिस्टर्बेंसेस, पेन एब्डोमेन, ये सारे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। एटोमॉक्सेटिन के वजह से सबसे इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट्स जो होता है, दैट इज सुसाइडल आइडियाज। दैट इज वन वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू दैट हैज ऑलरेडी कम अप, सो यू शुड नो एटोमॉक्सेटिन कैन लीड टू सुसाइडल आइडिया। सो दैट इज द ट्रीटमेंट ऑफ एडीएचडी। ठीक है, नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, फर्स्ट डेफिनेशन हमने क्या पढ़ा था एडीएचडी के बारे में? इट इज अ न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर। कहने का मतलब न्यूरो तो पार्ट अफेक्टेड ही है सीएनएस, साथ में डेवलपमेंटल या एनवायरनमेंट का भी रोल है। ठीक है, तो जो ट्रीटमेंट है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट मेडिकेशन नहीं है, द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज बिहेवियर थेरेपी। यू कैन गिव अ ट्रायल ऑफ मेडिकेशन ऑल्सो बिकॉज इट हैज अ गुड प्रोग्नोसिस एंड इट इज अ ट्रीटेबल कंडीशन। सो बिकॉज इट इज ट्रीटेबल, वॉट इज गोइंग टू हैपन, द पर्सन इज गोइंग टू इम्प्रूव। सो बिहेवियर थेरेपी क्यों देनी है? क्योंकि जो पर्सन की बिहेवियर है और जो बिहेवियरल डिसऑर्डर्स डेवलप हो रहे हैं उसे तो हमें ट्रीट करना ही करना है। ठीक है, सो अमेरिकन जो पीडियाट्रिक गाइडलाइंस है दे हैव नाउ रेकमेंडेड, क्योंकि ये स्कूल गोइंग चिल्ड्रन में ज्यादा कॉमन होता है, सो स्कूल एज चिल्ड्रन जिसमें क्लासिकल प्रेजेंटेशन है हमारे एडीएचडी की, ठीक है, उसमें आप क्या करोगे? ये सारे अप्रूव्ड ड्रग्स जो है स्टिमुलेंट्स दैट यू आर गोइंग टू गिव, एंड अपार्ट फ्रॉम दिस यू कैन ऑल्सो गिव बिहेवियरल थेरेपी। ठीक है, बिहेवियरल थेरेपी तो आपको देना ही देना है बिकॉज दैट इज द थिंग दैट इज गोइंग टू अल्टीमेटली इम्प्रूव द आउटकम ऑफ द पेशेंट। ठीक है, प्री स्कूल चिल्ड्रन में क्या करना है? बिहेवियरल थेरेपी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू बी गिवन, अलॉन्ग विच यू कैन गिव अ ट्रायल ऑफ मिथाइलफेनिडेट ऑल्सो। ठीक है, एंड अडोलेसेंट में मेडिकेशन एंड बिहेवियर दोनों देना है। सो इफ यू गेट टू चूज बिटवीन टू ऑप्शन, वॉट इज गोइंग टू बी इम्पॉर्टेंट? बिहेवियर थेरेपी इज मोर इम्पॉर्टेंट। ठीक है, यू हैव टू टीच दीज चिल्ड्रन हाउ टू बिहेव एंड हाउ टू गेट काउंसल्ड। ठीक है, एएसटी के डिसऑर्डर के मैनेजमेंट में इट वॉज अ कॉम्प्लेक्स मैनेजमेंट विच इंक्लूड्स मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच, जिसमें से बिहेवियर एंड एवरीथिंग वॉज इम्पॉर्टेंट। बट इन एडीएचडी यू हैव अ हेल्प दैट देर इज मेडिसिन विच इज अवेलेबल फॉर एडीएचडी, जिसमें स्टिमुलेंट्स होते हैं और नॉन स्टिमुलेंट्स होते हैं, सो यू कैन टेक हेल्प ऑफ द मेडिसिन। बट बिहेवियर थेरेपी इज इक्वली इम्पॉर्टेंट फॉर ट्रीटिंग एडीएचडी ऑल्सो। ठीक है, फॉलो अप कैसे करोगे? जस्ट रिमेम्बर दैट यू हैव टू कॉल देम एवरी 3 to 6 months। ये क्यों बुलाना होता है 3 to 6 months पे? ऑब्वियसली टू मॉनिटर द साइड इफेक्ट्स ऑफ द ट्रीटमेंट दैट यू हैव गिवन एंड टू सी द रिस्पॉन्स ऑफ द ट्रीटमेंट दैट यू आर डूइंग। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी एंड बिहेवियर थेरेपी इज द सेम थिंग ऑलमोस्ट। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी इज बेसिकली यूज व्हेन यू नीड टू गिव स्ट्रक्चर्ड बिहेवियर थेरेपी टू दीज काइंड ऑफ चिल्ड्रन। सो बिहेवियर थेरेपी जो होती है, पहले हमें बिहेवियर एनालिसिस करना होता है। एनालिसिस में जो बिहेवियर के प्रॉब्लम्स आते हैं पेशेंट में, अकॉर्डिंगली यू विल डिजाइन अ बिहेवियर थेरेपी फॉर दैट पर्टिकुलर चाइल्ड, बिकॉज एवरी चाइल्ड हैज अ डिफरेंट रिक्वायरमेंट, एवरी चाइल्ड कैन हैव डिफरेंट प्रेजेंटेशन। ठीक है, सो जो कोर सिम्टम्स है उनकी ट्रीटमेंट तो होती है, साथ में वट एवर डिफरेंट बिहेवियर पैटर्न दैट the baby is developing, so you have to treat accordingly. Cognitive behavior therapy is also a part of treatment in ADHD. ठीक है, सो 3 to 6 months इज इम्पॉर्टेंट। वाई? बिकॉज यू हैव टू मॉनिटर द चाइल्ड फॉर द साइड इफेक्ट्स ऑफ द ट्रीटमेंट दैट यू आर गिविंग एंड वेदर द चाइल्ड इज हैविंग रिस्पॉन्स टू दैट पर्टिकुलर ट्रीटमेंट और नॉट। ठीक है, सो असेसमेंट ऑफ द ट्रीटमेंट रिस्पॉन्स इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, एंड यू हैव टू ऑल्सो मॉनिटर द हाइट एंड वेट ऑफ द स्टिमुलम थेरेपी। प्रोग्नोसिस क्या है? जैसे मैंने आपको बताया एडीएचडी इज अ गुड प्रोग्नोस्टिक डिसऑर्डर, मतलब कि ये आता है और ठीक होके खत्म हो जाता है। ठीक है, बट ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर इज समथिंग विच डज नॉट गेट ओके कम्प्लीटली इन लाइफ, सो यू हैव टू फॉलो अप दीज केसेस थ्रू आउट द लाइफ। एंड एडीएचडी में क्या होता है? इट इज अ डिसऑर्डर विच एक्चुअली गेट्स इम्प्रूव। सो 80% ऑफ चिल्ड्रन विद एडीएचडी can have symptoms with till adulthood, but they can have a lot of improvement in their outcome in life with the help of medications that we have already discussed and the behavior therapy which is planned for them. ठीक है, सो इट हैज गॉट अ वेरी वेरी गुड प्रोग्नोसिस एंड अ रिडक्शन इन द हाइपर एक्टिविटी बिहेवियर अकर्स विद एज। इट इज वेरी वेरी कॉमनली सीन दैट द हाइपर एक्टिविटी ऑफ द पेशेंट इज गोइंग टू इम्प्रूव विद एज। सो दैट इज द प्रोग्नोसिस ऑफ एडीएचडी एंड वी आर डन विद टूडेज सेशन। So anybody who did not understand anything, those who joined late, those who want to ask any question from this topic, please ask. I'll be waiting here for 5 to 10 minutes. Any topic from pediatrics also, if you have any doubt, how to read pediatrics, what all to read, any topic that you want me to take before your exam, you can put your requests in the chat box so that I can plan the schedule accordingly.
So the special classes that I'm taking, they already have given me a long list of the classes that they want to be taken up before the exam. So if there's any topic that you're finding difficult in pediatrics, which you need to study before your exam in September, you can put it up in the chat box. Otherwise, I'll be going in the sequence of completing general pediatrics, followed by systemic pediatrics, followed by social pediatrics, and then neonatology. Hacks to make good mnemonic is very simple. Okay, so I told you that I'll be telling you the important ways of answering MCQs in the exam. Okay, so all of those who are still listening, so I'm a new pediatric educator here at an academy. So in all my lessons that I've taken till now, from this month only I've started, I've always told you in my lessons there are four important ways, okay, which I personally use in all my classes also, and personally even till date whenever I study a particular topic. It's a very huge course to study for pediatrics after you get into your residency of pediatrics. So whatever you study for your exams, कोई भी कंसेप्ट पढ़ने के लिए उसे रिटेन रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है? सो यू हैव टू रिटेन इट इन योर ब्रेन. ठीक है, याद रखना अलग चीज होती है, समझना अलग चीज होता है. अभी मैंने आपको पेडियाट्रिक मेंटल इलनेस पढ़ाया, एडीएचडी एंड ईएसडी. आई गेव यू सो मेनी एग्जांपल्स, ठीक है, सो मेनी एग्जांपल्स टू रिलेट हियर एंड देयर एंड एवरीथिंग. यू हैव अंडरस्टूड द टॉपिक, बट इफ यू डोंट गो एंड रिवाइज इट, इफ यू डोंट गो एंड गेट इट इनकलकेटेड इन योर ब्रेन, जो निमोनिक्स, जो ट्रिक्स अगर मैंने आपको बताए हैं, वो चीजें अगर आप खुद से अप्लाई नहीं करोगे, याद नहीं करोगे, तो मे बी आफ्टर 1 week इफ आई आस्क यू, देन यू विल गो इन टू doubt that yes, what was the topic, where was it given, in which page it was given. ठीक है, so ये सारे problems सबको होते हैं. तो मेरे हिसाब से 4 important things that you can use for complete preparation of your NEET PG. और NEET PG last exam नहीं है आपके life का, please इतना भी पागल होना जरूरी नहीं है, इतना importance देना भी जरूरी नहीं, it's just a phase of your life. ठीक है, so ऐसा नहीं सोचना कि आर या पार बस ये exam निकल जाए, आगे बहुत सारे exams आते हैं. so get hold of a trend to study, you'll get bigger books, you will get bigger courses to crack once you crack NEET PG also. so ऐसा नहीं है कि life is going to end over here. NEET PG exam ke baad bhi you have to study a lot. Theek hai? So 4 important ways that you can use to memorize something or to learn something is, first to jo, what something that I always use since my study time is the word association. Theek hai? Mujhe aisa lagta hai ki if you associate any word which you know, मैं ऐसे नहीं बोल रही कि आप कोई नई कहानी अपने दिमाग में बनाओ, ठीक है? वर्ड एसोसिएशन कहने का मतलब है जो चीजें आपको पता है, जो ऑलरेडी इस दुनिया का रूल है, समथिंग विच यू आर अवेयर अबाउट टिल दिस टाइम ऑफ योर लाइफ. जैसे आपका बर्थ डेट हो गया, मंडे ट्यूजडे वेंसडे डेज है, ये कोई चेंज नहीं कर सकता. A is the first letter, ये आप सबको पता है. So simple things which you know in your life that you can apply in the terms that you read. ठीक है, अगर आप ये करना सीख जाओगे तो आपको कभी confusion नहीं होगी कि मैंने वो चीज़ कहाँ पढ़ी थी, वो चीज़ कहाँ पढ़ी थी. पढ़ तो सब लोग लेते हैं, but to remember and retain it is the trick that can save a lot of time. ठीक है, so word association simply, जैसे मैंने आपको मिथाइल ADHD में क्या बताया, 2 D आ रही है, पहले D से डोपामीन है, दूसरे D से क्या, डिक्रीज इन द ब्रेन वॉल्यूम. सो अगर एमसीक्यू में क्वेश्चन आ जाता है दैट अ पर्सन हैज हैविंग हाइपर एक्टिविटी, इज नॉट एबल टू वेट फॉर हिज टर्न, इज वेरी वेरी इंपल्सिव इन हिज एक्शंस, एंड अ स्कूल ग्रेड हैज डिटेरियोरेटेड सडनली, सो व्हाट कुड बी द मोस्ट लाइकली न्यूरोट्रांसमीटर दैट इज अफेक्टेड ऑन डूइंग अ कंप्लीट स्कैन ऑफ दैट पर्टिकुलर चाइल्ड. और ऑप्शन में आपकी एपिनेफ्रीन, नॉन एपिनेफ्रीन, डोब्यूटामीन भी दे दिया, कन्फ्यूज करने के लिए डोपामीन भी दे दिया, सारे ऑप्शन दे दिए. सो एट दैट पर्टिकुलर टाइम मे बी इवन इफ यू हैव रेड योर साइकेट्री पीडियाट्रिक्स, विच इज द मोस्ट निगलेक्टेड पार्ट इन पीडियाट्रिक जनरल पीडियाट्रिक्स, मे बी 1 year बैक, इवन 1 year बैक इफ यू हैव रेड इट, if your brain is trained to do word association and to remember the hacks, what will happen? Immediately you'll get hold of ki ADHD ka question hai, ye to mujhe samajh aa raha hai. ADHD mein maine yaad kiya tha ki D se dopamine tha, dusre D se decrease in brain volume tha. So there's no confusion about it. Maybe agar aapke ek question pe time 60 seconds ka diya hai, to aap ye answer 5 second mein kar doge. तो जो अगर कंसेप्ट वाला क्वेश्चन आता है या ऐसा क्वेश्चन आता है जो आपने कभी सुना नहीं है, तो उस क्वेश्चन को आंसर करने में आप ज्यादा टाइम लगा सकते हो. मे बी वो भी आप सही आंसर करते हो तो आपके स्कोर्स इंक्रीज हो जाएंगे और आपकी रैंक अच्छी आ जाएगी. ठीक है, सो वर्ड एसोसिएशन इज वेरी सिंपल. जो मैंने पीडियाट्रिक माइलस्टोन का चैप्टर लिया था उसमें अलर्टिंग टू साउंड वॉज देयर. ठीक है, अलर्टिंग टू साउंड, that was the first language milestone that the baby develops. Now language will always occur once the sound response is there. So alerts to sound is asked. अब किसी ने आपके ऑप्शन में दे दिया 1 month, 2 month, 5 month, 6 month.
कैसे आंसर करोगे? आपने 6 महीने पहले पीडियाट्रिक माइलस्टोन का लेक्चर सुना था, ठीक है? अगर आपको ये याद है कि कहीं पे आपने सुना था अलर्ट्स में ए आता है एंड ए इज द फर्स्ट लेटर, कोई कंफ्यूजन नहीं है, कैन इजली मार्क 1 month. अब 1 साल पे तो बच्चे को अलर्टिंग टू साउंड आएगी नहीं, ऑब्वियसली बात है, मंथ्स में आएगी. तो कॉमन सेंस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो 1 महीने का बच्चा क्या कर सकता है? अलर्टिंग टू साउंड. 1 साल का बच्चा तो चलना फिरना शुरू कर देता है, ठीक है? सो ए इज इक्वल टू 1. सो उससे आप रिलेट कर सकते हो दैट 1 month इज द टाइम व्हेन द चाइल्ड इज गोइंग टू गेट अलर्टेड टू साउंड. कूइंग वॉज देयर, ठीक है? कूइंग वॉज ऑल्सो देयर. कूइंग कम्स एट 3 months. वेरी सिंपल. सी इज इक्वल टू 3. सी इज द थर्ड लेटर इन आर अल्फाबेट. नो बडी कैन चेंज दैट. वी ऑल हैव लर्न ABCD वेरी नाइसली सिंस चाइल्डहुड. सो सी इज इक्वल टू 3. सो कूइंग कब आती है? 3 months पे. सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ सिंपल वर्ड एसोसिएशन दैट यू कैन डू वेर यू विल नॉट फॉरगेट एनी थिंग, ठीक है? जैसे मैंने आपको भी मिथाइलफेनिडेट में बताया, एम चैट में बताया. एम चैट क्या है? अब आपके सामने सारे डिसऑर्डर्स रख दिया, रेट सिंड्रोम, ADHD, ठीक है, ASD, एस्पर्जर्स, सब कुछ डाल दिया और सब आपने पढ़ा हुआ एकदम डिटेल में. अब वो याद ही ना है कि एम चैट कहाँ था कहाँ था कहाँ था. इफ यू सिंपली रिमेम्बर, एम चैट में एक जोक थी, माइसेल्फ चैट, अपने आप से ही बात करो. वो कौन कर सकता है? कंसेप्ट तो आपको पता है कि ASD में क्या था, बच्चा कट ऑफ फ्रॉम द वर्ल्ड था. तो अगर बच्चा अकेले बैठा है तो क्या करेगा? खुद से बातें करेगा. सो एम चैट कहाँ यूज होता है? ASD में. सो दीज ट्रिक्स आर गोइंग टू सेव अ लॉट ऑफ टाइम फॉर यू. तो ये ट्रिक्स आप हर क्वेश्चन, हर MCQ में, हर जगह यूज करो, ठीक है? दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो वर्ड एसोसिएशन एक ट्रिक होती है. दूसरी ट्रिक क्या होती है? स्टोरी टेलिंग एंड इमेजिनेशन. स्टोरी टेलिंग एंड इमेजिनेशन बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही सिंपल तरीका है. इसमें क्या है, बेसिकली जो भी चीज आपके लाइफ में अभी तक हुई है, एवरीबडी हैज हैड अ नॉर्मल लाइफ कोर्स, ठीक है? वट एवर थिंग्स यू हैव गॉन थ्रू इन योर लाइफ, वट एवर थिंग्स यू हैव सीन एंड यू हैव लर्न टिल नाउ, यू कैन सिंपली इमेजिन योर कंसेप्ट इन दैट वे. सो अगेन फॉर एन एग्जाम्पल, अगर मैंने माइलस्टोन वाला चैप्टर आपने देखा होगा, उसमें एक था माइलस्टोन एट 2 ईयर, 3 ईयर्स, 4 ईयर्स एंड 5 ईयर्स, ठीक है? It is a spectrum of milestones that you need to know. I'll answer all the questions in the chat box once I finish this trick thing. ठीक है, ये होता है आपके fine motor milestone में, ठीक है? Fine motor में basically क्या होता है? The child is able to learn the finer milestone, जैसे holding a pen, drawing something, ठीक है? So fine motor milestone में एक sequence आती है, 2 year, 3 year, 4 year, 5 years. अब अगर आपसे किसी ने question पूछ दिया, dressing and undressing of the baby comes at what year? और option में यही दे दिया, 2 year, 3 year, 4 year, 5 year. And you have learned this milestone chapter very, very nicely. You have spent maybe one whole day to learn the milestones and then you forget in the exam. So what was the point of spending one day, again 1 hour in revision and again 30 minutes in revision, ठीक है? जैसे जैसे आप चीजें रिवाइज करते हो, आपका टाइम ड्यूरेशन भी कम हो जाता है. तो ड्रेसिंग एंड अनड्रेसिंग कब आती है? अगर आपके पास कोई भी तरीका है, मैं ये नहीं बोल रही कि वर्ड एसोसिएशन इज द ओनली वे, मेनी ऑफ यू मस्ट बी टॉपर्स एंड मेनी ऑफ यू मस्ट हैव लर्न दीज ट्रिक्स, सो यू शुड नो हाउ टू अप्लाई देम इन द एग्जाम. 5 ईयर्स पे आती है, दैट इज द राइट आंसर, ठीक है? सो हाउ कैन यू डू इट? सो मैंने जो आपको माइलस्टोन में याद करवाया था, दैट वॉज अ सिंपल स्टोरी. वेन टू फ्रेंड्स आर सिटिंग, वट डू वी डू? We share food, drinks, and we do leg pulling for each other. That is all that we do when two of us are sitting together. Similarly, when the child is also 2 years of age, what is the milestone? The child is also going to share drinks, food, and is going to pull people to show his toys. ठीक है, that is simple what a child also does at 2 years of age. Similarly, अगर हम 3 दोस्त बैठे होते हैं, तो we tend to share more stories, we tend to share our toys and games. अगर 3 लोग बैठे होते हैं, option to play increases. So 3 years पे बच्चा भी क्या करता है? 3 ईयर्स पे बच्चा भी क्या करेगा? 3 ईयर्स पे बच्चा भी अपना टॉयज शेयर करना शुरू करता है. इज गोइंग टू स्टार्ट शोइंग हिज टॉयज एंड स्टार्ट शेयरिंग इट विद देयर पीयर्स, ठीक है? 4 ईयर्स पे क्या होती है? 4 ईयर्स पे जब हम 4 फ्रेंड्स बैठे होते हैं, तो हमारे पास ग्रुप गेम्स खेलने के आइडियाज आते हैं. जब हम 4 जने बैक बेंच पे भी बैठे होते हैं, वी स्टार्ट प्लेइंग बिंगो एंड ऑल ऑफ दोस गेम्स. डू वी प्ले? एवरीबडी हैज डन दिस इन द स्कूल टाइम, इवन कॉलेज टाइम, मे बी मेनी ऑफ यू आर डूइंग इट राइट नाउ ऑल्सो. सो 4 ईयर्स पे वी ट्राई टू प्ले कोऑपरेटिवली इन अ ग्रुप. हम ग्रुप गेम्स खेलने की कोशिश करते हैं, बच्चा भी वही करता है. एट 4 ईयर्स द चाइल्ड लर्न्स टू प्ले कोऑपरेटिवली इन अ ग्रुप, ठीक है? सो दैट इज वन सिंपल MCQ विच कैन कम, एंड इफ यू रिमेम्बर इट, यू कैन इंस्टेंटली मार्क इट, ठीक है? कोई कंफ्यूजन नहीं होगा. 5 ईयर्स पे क्या होता है?
हमें भी जब 5 दोस्तों के साथ बाहर जाना होता है हम क्या करते हैं? यस वेरी गुड, 5 फ्रेंड्स गोइंग फॉर मूवी। सो अगर हम 5 दोस्तों के साथ पार्टी करने जा रहे हैं हम क्या करते हैं? बार बार ड्रेस डिसाइड करते हैं, मैं ये पहन के जाऊंगा, मैं वो पहन के जाऊंगा, ये मेकअप वो हेयर स्टाइल। सो वी कीप ड्रेसिंग एंड अनड्रेसिंग, एवरीबडी डज दैट। किसी का बर्थडे ट्रीट है, कुछ है, वी ऑल्सो डू दैट। इट्स अ नॉर्मल थिंग इन लाइफ विच एवरीबडी हैज डन, सो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं हो सकता। सिमिलरली अगर बच्चा भी 5 ईयर्स का है तो ही विल ऑल्सो स्टार्ट टू ड्रेस एंड अनड्रेस हिमसेल्फ। सो सिंपल आंसर टू वन क्वेश्चन, ड्रेसिंग एंड Undressing comes at what time? 5 years of age. So that is a storytelling and imagination trick, which you can very easily use. अभी तक आपने जो भी चीज सीखी है, waving bye bye कब आती है? Even if you have learnt it so nicely, anything, you should know waving bye bye 9 months पे आती है, ठीक है? 9 months पे कैसे आती है? मैंने क्या बताया था? We all are doctors. We all also go to hospital and to our work for internship or residency at 9 a.m. सिंपल, 9 AM पे हम क्या करते हैं? जाने से पहले अपने फ्रेंड्स फैमिली को बाय बाय बोलते हैं। तो ह्यूमन का बच्चा है वो भी वही काम करेगा, 9 months पे द बेबी लर्न्स टू वेव बाय बाय। दैट इज सो सिंपल। सो दैट इज सिंपल स्टोरी टेलिंग और इमेजिनेशन दैट यू कैन क्रिएट इन योर माइंड। ओके, समबडी हैज मेमोराइज ऑल द ट्रिक्स, आई एम वेरी हैप्पी इफ यू रिमेंबर इट दैट वे। सो वंस दी स्टोरीज गेट इनकलकेटेड इन योर ब्रेन, यू आर वेरी वेरी इजिली ट्रेन टू रेसिप्रोकेट इट इन द एग्जाम। सो दैट इज द सेकेंड ट्रिक। थर्ड ट्रिक जो होता है, That is simple diagnosis of exclusion. ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो आपने कभी ना सुना, कभी ना पढ़ा, शायद एक ऑप्शन के बारे में कुछ पता होगा। ठीक है, सो यू हैव टू टेक रिस्क टू अटेम्प्ट दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस। ऐसा नहीं होता, अगर मैंने ऑटिज्म आपको पढ़ा दिया तो मैंने ऐसा पढ़ाया कि इसके बाहर कुछ भी कभी भी नहीं आ सकता। एवरी टॉपिक इज नॉन एंडिंग। अगर आप चाहो तो मैं 5 घंटे भी ऑटिज्म पढ़ा सकती हूँ। सो यू शुड नो दैट ऑप्शंस जो बनते हैं वो ऐसे बनते हैं दैट The topic which you have learned, if you know the concept out of it, you can guess the answer. ठीक है, मान लो कोई नया ड्रग आ गया ऑटिज्म में दैट वी हैव नॉट हर्ड अबाउट एंड दैट इज गिवन इन द ऑप्शन, बट यू नो कि ऑटिज्म में कोई ड्रग थेरेपी तो था ही नहीं, इतना तो मैंने पढ़ा था, कोई ऐसा ड्रग नहीं है जो ऑटिज्म को रिवर्स कर दे। देर आर ड्रग्स विच कैन हेल्प टू जस्ट ऑल्टर द बिहेवियर ऑफ द पेशेंट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट दैट वॉज टोल्ड टिल डेट इज बिहेवियरल थेरेपी। ठीक है, सो यू नो कि वो आंसर नहीं हो सकता। कोई ड्रग ऑफ चॉइस अगर होता तो लेक्चर में पढ़ाया जरूर जाता है ना। सो यू नो कि देर इज नो ड्रग ऑफ चॉइस फॉर ऑटिज्म, तो वो ऑप्शन तो गलत ही है। सो यू आर लेफ्ट विथ 3 options टू मार्क एज द राइट आंसर, है ना? सो 3 options हो गए, इसमें से मान लो कोई एक और ऑप्शन जो आप पढ़ रहे हो और आपको लग रहा है कि नहीं ये शायद ऑटिज्म में नहीं होता, जितना मैंने ऑटिज्म पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग ये चीज नहीं हो सकती, यू कैन एक्सक्लूड दैट एज वेल। देन यू आर लेफ्ट विद 2 options। सो आपका 50% चांस हो जाता है कि आप आंसर को राइट मार्क करोगे। तो 50% में से यू कैन टेक अ रिस्क एटलीस्ट टू गो अहेड एंड मार्क एन ऑप्शन, इट कैन कम आउट टू बी राइट। ठीक है, सो ऐसे रिस्क लेना और ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी होता है। आप भी जब ग्रैंड टेस्ट दोगे, अपने MCQ बुक्स खोलोगे, काफी बार ऐसे होता है आपने ऑप्शन गेस किया और वो सही निकला एंड यू गेट सो हैप्पी, यस आई डिड द आंसर राइट। ठीक है, तो ऐसे बहुत बार होता है। ऐसे क्यों होता है? बिकॉज यू ट्राई टू गेस द आंसर। सो आंसर को, क्वेश्चन को पढ़ के आंसर गेस करना भी एक टेक्निक होती है। जितने MCQ सॉल्व करोगे यू विल लर्न हाउ टू अप्लाई डायग्नोसिस ऑफ एक्सक्लूजन। जब कोई आंसर नहीं सुना, नहीं देखा, नहीं पढ़ा, उस क्वेश्चन को उल्टा अप्लाई करना होता है। पहले वो आंसर ढूंढना होता है जो बिल्कुल हो नहीं सकता, ठीक है, उसके बाद वो आंसर ढूंढना होता है सेकंड जो और भी ऐसा लग रहा है कि नहीं हो सकता। फिर जब 2 ऑप्शन के बीच में कंफ्यूजन है तब चूज करना है कि राइट क्या है और रॉन्ग क्या है, एंड देन यू हैव टू मार्क द आंसर। ठीक है, और सिंपल क्वेश्चन जो आपने पढ़ा है एज इट इज आपके एग्जाम में आ गया, उसमें तो आपको जो पढ़ा है आपके दिमाग में तुरंत रिफ्लेक्स हो जाएगा कि हाँ इसका ये एसोसिएशन था और इसका आंसर ये होना चाहिए, और वो आंसर अगर आपको ऑप्शन में दिख रहा है तो वो डेफिनेटली राइट है। ठीक है, तो दैट इज द थर्ड बिट। And the fourth important thing that is going to save you in your exam and throughout your life is the common sense. ठीक है? So common sense is very common. I know for all of you, people say it's uncommon, but I believe that all you guys who are preparing for NEET PG, it's very very common for all of you. And common sense is one thing that all of you have to use in your exam. ठीक है? कभी भी कुछ बिना पढ़े, बिना सोचे, बिना समझे आंसर मत करना। जैसे मैंने आपको ADHD में एग्जाम्पल बताया, impulsivity. ठीक है? सो यूज योर कॉमन सेंस। इम्पल्सिव कभी भी नहीं होना। हो सकता क्वेश्चन में ऑल एक्सेप्ट था और आपने ऑल पढ़ा और पहला ऑप्शन पढ़ा ये सही लगा और ऑप्शन ए मार्क कर दिया, आगे तो आपने देखा ही नहीं बी सी और डी क्या बोल रहे हैं। ठीक है, सो इम्पल्सिविटी कभी भी नहीं होना चाहिए।
कॉमन सेंस हमेशा यूज करना है, जो चीजें हमने पढ़ी है इट्स वेरी वेरी वास्ट, ठीक है, उसे अप्लाई करना आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पढ़ते जा रहे हो पढ़ते जा रहे हो पढ़ते जा रहे हो, कल को आपका पूरा कोर्स खत्म हो जाएगा, यू विल टॉप द एग्जाम। आपने जितनी पढ़ाई की है उसमें से आंसर एक्सट्रैक्ट आउट कैसे करना, दैट इज समथिंग दैट यू शुड डू, ठीक है। सो दीज आर फोर इंपॉर्टेंट ट्रिक्स दैट आई हैव बीन यूजिंग एंड वट एवर आई हैव डन टिल नाउ माई इन माई लाइफ, आई थिंक वट एवर इट इज, इफ इट्स गुड इनफ इट इज बिकॉज ऑफ दीज ट्रिक्स दैट आई हैव यूज इन माई स्टडीज। इफ यू रेफर टू एनी पर्सन हु हैज क्रैक these exams, they will also tell you their own ways. So every person has a different way. So if you like these tricks, you can follow. If you have your own ways of getting the answer from the question, you can do that also. So har exam mein ye kaam aayega. NEET PG last exam nahi hai aapke life ka. Even if you get into NEET PG, kal ko bahut sare exams aayenge. So you should know how to appear and crack these exams. And you should know ki haan padhna kaise hota hai. Ek hi concept ko yaad kaise rakhna hai. Theek hai? So anything else that you want to ask, any topic you want to request, please put in the chat box. Okay, hacks to make good mnemonics, I have told you. Rapid revision and important topics of neonatology and system pediatrics, especially CVS, CNS before 11 September. Okay, take care. So today from 5 to 7 p.m. I have an important MCQ discussion marathon. So you will find mixture of MCQs from neonatology, pediatrics, general, systemic and social and mental disorders also. So all you guys who are listening, you can join me back at 5 p.m. here on YouTube channel only, so that you can get a chance to answer the MCQs that we have learned. So I'll give you enough time to think like it is an exam, so you can go through the question, use all the tricks and hacks that you have remembered till now, and you can tell me the right answer. Okay, so we'll have a discussion on that. Baki systemic pediatrics, yes, in 1 or 2 days, most likely by the end of this month in August, I will try to finish all the systemic pediatrics and also a part of neonatology, that I will try my best to do. Four to five hours to make a mnemonic. You don't have to work so much for pediatrics. At least you can take my set of mnemonics. That is going to save at least a lot of time for you. इतने घंटे नहीं लगाने होते mnemonics बनाने में, इतने घंटों में तो आप दो बार revise कर लोगे topic को. So mnemonic making is not a skill. Basically mnemonic में भी क्या होता है, जो भी चीजें आप अभी तक सीख चुके हो पढ़ चुके हो जो आपको ईजिली याद होती है, उन चीज़ों को यूज करके निमोनिक बनाना होता है. जैसे सिंपल एग्जाम्पल है, अगर आपने मेरा ग्रोथ का ही चैप्टर अटेंड किया होगा, उसमें मैक्रोसेफली के कॉजेज मैंने बताए थे और माइक्रोसेफली के कॉजेज बताए थे, ठीक है. अब काफी बार ऐसा होता है कि निमोनिक बनाया क्या था यही भूल जाते हो, अगर निमोनिक याद होता है तो यही भूल जाते हो तो बनाया किस टॉपिक का था. सो निमोनिक बनाने के लिए वट आई यूज इज, जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसके वर्ड से ही निमोनिक बनाना है, ठीक है. ऐसा निमोनिक नहीं बनाना है जो कि आपको रिलेट ही ना हो. मान लो आपको निमोनिक तो याद है बट ये भूल गए कि वो मैक्रोसेफली का था कि माइक्रोसेफली का था या कॉजेज ऑफ शॉर्ट स्टेचर का था, ठीक है. सो ये कंफ्यूजन कभी नहीं होना चाहिए. इससे क्या होगा, ना तो आपको निमोनिक का एक्सपेंशन याद आएगा, ना तो ये याद आएगा कि वो था किस टॉपिक का. तो ट्राई टू यूज समथिंग आउट ऑफ द वर्ड दैट इज देयर, ठीक है. अगर इफ यू यूज समथिंग आउट ऑफ द वर्ड, जैसे मैंने एम चैट बताया, दैट वाज अ सिंपल ट्रिक, माइसेल्फ चैट. सो एम कैन बी इजिली रिलेटेड टू माइसेल्फ और मी चैट. अकेले से चैट कब करोगे, जब अकेले बैठे होगे, तो एएसटी का बच्चा अकेला ही होता है. सो दैट इज समथिंग अ सिंपल ट्रिक. अब मैक्रोसेफली में आई हैव मेड वन ट्रिक, दैट इज मैक ट्रिपल एच, ठीक है. अब मैं कंफ्यूज नहीं होंगे कि मैक ट्रिपल एच मैक्रो का था, माइक्रो का था, शॉर्ट स्टेचर का था. मैक तो मैक से ही रिलेटेड है ना. सो मुझे ये याद रहेगा कि मैक्रोसेफली के कॉजेज में मैक ट्रिपल एच तो आ ही रहा है. सो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है. अब जब आपके पास ऑप्शंस आते हैं सामने एक्सपेंड करने को, आपको पता है कि एक का मतलब एम होगा, एक का ए होगा, ठीक है, एक का सी होगा और तीन ऑप्शंस एच से हैं. इसमें से आप थोड़ा सा कॉमन सेंस भी यूज कर सकते हो कि हाँ इन डिजीजेस के बारे में अगर आपको पता है और उसमें मैक्रोसेफली हो सकता है तो यही आंसर है, ठीक है. सिमिलरली माइक्रोसेफली का मैंने मिक एच टू बनाया था, ठीक है. सो माइक्रोसेफली में एम आई सी तो आ ही रहा है, नो कन्फ्यूजन अबाउट इट. और एच टू, अगर मैक्रो बड़ा है तो उसमें 3H था और माइक्रो छोटा है तो उसमें 2H था, तो डैट इज कॉमन सेंस. इसमें कोई कन्फ्यूजन ही नहीं हो सकता कि माइक्रो में 2 था 3 था या मैक्रो में 2 था 3 था. सो वेन यू मेक अ निमोनिक, मेक इट एज सिंपल एज यू कैन, सो दैट यू कैन ईजिली को रिलेटेड, ठीक है. वैसे ही टॉल स्टेचर का निमोनिक मैंने बनाया था, अगर आप मेरा ग्रोथ का लेक्चर सुनोगे उसमें है.
माई कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी प्रेशियस, ठीक है. सो टॉल स्टेचर का मतलब क्या होता है? दैट द पर्सन इज वेरी वेरी टॉल. सो समथिंग विच इज वेरी टॉल एंड ह्यूज, आप उसको रिस्पेक्ट देते हो. कॉन्स्टिट्यूशन को भी हम रिस्पेक्ट देते हैं. सो दैट इज हाउ यू कैन कोरिलेट. इसमें कोई कंफ्यूजन ही नहीं होगा कि शॉर्ट स्टेचर का निमोनिक तो नहीं था, माई कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी प्रेशियस. शॉर्ट स्टेचर का क्यों होगा? शॉर्ट स्टेचर इज समथिंग विच इज शॉर्ट. कॉन्स्टिट्यूशन इज समथिंग जिसको हम बहुत रिस्पेक्ट देते हैं. एंड टॉल इज समथिंग विच इज वेरी ह्यूज एंड डेफिनेटली यू विल लुक अप टू इट एंड गिव रिस्पेक्ट. सो ये कॉमन सेंस है, ये कोई चेंज नहीं कर सकता. कोई भी इंसान टॉल है तो उसको ऊपर होके देखोगे. ऊपर होके देखने का मतलब रिस्पेक्ट देना होता है. सो माई कॉन्स्टिट्यूशन शुड बी प्रेशियस इज अ सिंपल निमोनिक दैट आई हैड मेड फॉर टॉल स्टेचर. एंड इफ यू एक्सपैंड इट यू विल सी दैट ऑल द कॉजेस ऑफ टॉल स्टेचर इज गोइंग टू फिट इनटू दिस. सो निमोनिक भी इस स्टाइल से बनाना होता है कि आप खुद ना कंफ्यूज हो जाओ कि निमोनिक था किसका. और अगर ये भी याद है कि हाँ ये निमोनिक मैंने पीट्स में बनाया था तो कौन से टॉपिक का था, मैक्रो का था, माइक्रो का था, टॉल का स्टेचर का था, शॉर्ट स्टेचर का था. सो दैट इज अनदर थिंग विच is important when you make the mnemonic. So for pediatrics, you can rely on my teaching. I usually make mnemonics, word association. कोई भी चीज़ याद कराने के लिए मैं कोशिश करती हूँ ऐसे याद करवाऊँ, so that you can easily get it into your heads. ऐसा ना हो कि अभी पढ़ा दिया, समझा दिया, 1 week back when I asked the question in my own lecture, you're not able to answer. Then what's the point of teaching? ठीक है? So mnemonics भी इस style से बनाने होते हैं. ठीक है, आई थिंक आई हैव आंसर्ड ऑल द क्वेश्चंस. सो जुलाई एंड तक वील फिनिश जनरल पीडियाट्रिक्स. आई हैव ऑलरेडी टेकन क्लासेस ऑन ग्रोथ डेवलपमेंट, एबीजी एनालिसिस. अप्रोच टू साइनोसिस वाज रिक्वेस्टेड बाय सम ऑफ द स्टूडेंट्स, सो आई टुक इट अप बिफोर. आई हैव टेकन क्लास ऑन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, आई हैव टेकन क्लास ऑन रिकेट्स एंड वाइटामिन डेफिशिएंसीज. एंड ऑल्सो आई थिंक आई हैव टेकन क्लास ऑन सैम. ठीक है, सो वी आर लेफ्ट विद वेरी फ्यू टॉपिक्स लाइक फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट्स, जेनेटिक्स एंड इम्यूनाइजेशन. सो आई ट्राई टू फिनिश इट एज सून एज पॉसिबल. बट यस, सिस्टमिक पीडियाट्रिक्स मेनी ऑफ यू आर टेलिंग मी टू टेक क्लासेस ऑन दैट ऑल्सो. सो आई विल ट्राई टू इंक्लूड सम ऑफ द टॉपिक्स इन जुलाई. इफ नॉट, डेफिनेटली इन ऑगस्ट विल मूव टू सिस्टमिक पीडियाट्रिक्स एंड न्यूनाटोलॉजी पार्ट. सो एनीथिंग एल्स दैट एनीबडी वॉन्ट्स टू आस्क, दोज वर स्टिल लिसनिंग, एनीथिंग दैट यू हैव स्टडी टिल नाउ इन पीडियाट्रिक्स, just be confident enough and you can join the MCQ session at 5 PM. Just use your common sense and the tricks that we have used till now and you can answer the questions. So it's going to be a discussion class. It's not an exam for any one of you, but you can get hold of the concepts. Utna hi time milega jitna exam mein milta solve karne ke liye. So you can get a practice also and you can see whether you are able to recollect what you have studied or not. ठीक है, एनी अदर थिंग दैट यू वॉन्ट टू आस्क प्लीज पुट इन द चैट बॉक्स. आई वेट फॉर 1 whole minute एंड देन वी कैन वाइंड अप द सेशन. ओके, ठीक है. सो आई थिंक ऑल ऑफ यू आर क्लियर. डिड यू लाइक द क्लास? डिड यू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ ASD एंड ADHD? प्लीज लीव अ थम्स अप दोज हु आर लिसनिंग एंड यू अंडरस्टूड द क्लास, सो दैट आई कैन क्रिएट द सेकंड पार्ट ऑफ दिस क्लास व्हिच इंक्लूड्स अदर साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स लाइक शिज़ोफ्रेनिया, डिप्रेशन, बुलेमिया, एनोरेक्सिया नर्वोसा, रूमिनेशन, पाइका एंड ऑल ऑफ दैट. Okay, so thank you everybody. Anybody else, any doubt, please put it here. If you like the class, leave a thumbs up and we can meet again at 5 PM. So please like, share and subscribe the YouTube channel of Unacademy. You will get access to all these free classes that is happening on Unacademy, all the important discussions. And for pediatrics, you can follow my channel, Pediatrics for Neet PG by Dr. Kavita Srivastav, so that you can get all the recent updates and the MCQs and the tricks and hacks to crack all of that. So it's going to be useful for you. You can follow the channel. वहाँ पे भी आपको काफी सारे MCQs, important updates related to pediatrics and neonatology is going to be there. ठीक है, सो आई एम ग्लैड दैट मेनी ऑफ यू हैड लाइक द लेक्चर. थैंक यू सो मच फॉर बींग सो पेशेंट फॉर 2 hours ऑन संडे एंड लर्निंग दिस इंपॉर्टेंट टॉपिक. आई होप आई हैव मेड इट वेरी वेरी इजी फॉर यू. डोंट नीड टू ओपन अप योर बुक्स, यू कैन डायरेक्टली गो एंड अटेम्प्ट द MCQs. इफ यू हैव एनी डाउट इन द नेक्स्ट सेशन, यू कैन पुट इट अप इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन डिस्कस. ठीक है, सो थैंक यू ऑल ऑफ यू. गुड लक एंड प्लीज गो एंड वॉच द मूवी माई नेम इज खान इफ यू स्पेयर टाइम, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड ऑल अबाउट ऑटिज्म. सो गुड लक टू ऑल ऑफ यू.